I'll just sing one song on the glories of Srila Prabhupada. Where is that? There you go. So a song Srila Prabhupada ji ki mahima mein angrezi mein hai. It's a very devotional song. तो आप चाहे तो बीच बीच से गा भी सकते हैं, अदरवाइज मैं गाता रहूँ कि सिंक नहीं होती, थोड़ा टाइम लैग होता है. सो इसलिए आप सब लोग एक साथ नहीं गा पाएंगे, इसलिए आप लोग म्यूट पे रहकर के सुनिए या फिर आप गुनगुना भी सकते हैं साथ में. ठीक है जी, तो प्रभुपाद जी गुणगान में एक सॉन्ग इस प्रकार से है. होली नेम यू गेव एज अ मेडिटेशन, योर गाइडेंस वाज सॉलिड फोर्टिफिकेशन. Easy to understand, clear presentation. Srila Prabhupada, Messiah of Millennium. Srila Prabhupada, Messiah of Millennium. We are not the body, we are eternal soul. Krishna is Supreme Lord, our heart should be whole. You taught this lovely science in your books and fold. Srila Prabhupada, Messiah of Millennium. Srila Prabhupada, Messiah of Millennium. You gave to the belly the sanctified food. Sandesh kachoris were simply wonderful. As is corn bullets, you gave gulab jamun. Srila Prabhupada, Messiah of Millennium. Srila Prabhupada, Messiah of Millennium. We were in sorrows with uncontrolled mind. Your infinite forgiveness with heart so kind. Saving from the darkness the very mankind. Srila Prabhupada, Messiah of Millennium. Srila Prabhupada, Messiah of Millennium. Preaching pure message, you were so fearless. Hippies and the world were living life so hopeless. As a solution, you gave Krishna consciousness. Srila Prabhupada, Messiah of Millennium. Srila Prabhupada, Messiah of Millennium. Drowning in the ocean of propensities to sin, addicted to the pleasures connected to the skin. Your mercy in the battle was bound to win. Srila Prabhupada, Messiah of Millennium. Srila Prabhupada, Messiah of Millennium. You made us realize preaching is a sense. Purity is the force to sustain and advance. Utility is the principle, makes so much sense. Srila Prabhupada, Messiah of Millennium. Srila Prabhupada, Messiah of Millennium. You gave Sri Krishna Chaitanya Mahaprabhu and Lord Nityananda super duper merciful. Vrindavan Puri and Sri Dhamayapur. Srila Prabhupada,
मसाया ऑफ मिलेनियम श्रीला प्रभुपाद मसाया ऑफ मिलेनियम यू डिस्ट्रीब्यूटेड मर्सी टू एवरीवन करताल मृदंगा एंड हारमोनियम डिस्ट्रॉइंग कलयुगास पेंडेमोनियम Srila Prabhupada, Messiah of Millennium. Srila Prabhupada, Messiah of Millennium. Thank you, thank you, thank you very much from the core of our hearts. Thank you very much. Zillions of times, thank you very much. Srila Prabhupada, Messiah of Millennium. Srila Prabhupada, Messiah of Millennium. Jaya Prabhupada, Prabhupada. Prabhupada Jaya Prabhupada Jaya Jaya Prabhupada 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 Jaya Jaya Prabhupada Srila Prabhupada Ki Jai Srila Prabhupada 125th Birth Year Anniversary Ki Jai Balaram Tattva Ke Representative His Divine Grace Srila Prabhupada Ki जय हरि हरि बोल ओम अज्ञानतिमिरान्तस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः श्रीचैतन्यमनोनिष्ठं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपं ददामीत्यं ददाति सुमनान्तिकं वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीपदकमलं श्रीगुरुवैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सागरघनाथान्तं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपादां सागरवृता श्रीविशाखाकुमारश्च हे कृष्णकरुणासिन्धु दीनबन्धो जगत्पते गोपेशगोपिकान्तराधाकान्तनमोऽस्तुते तप्तकाञ्चनगौराङ्गी राधे वृन्दावनेश्वरि वृषभानुसुतदेवी प्रणमामि हरिप्रिये वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः जय श्रीकृष्णचैतन्यप्रभुनित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासिनी गौर भक्तवृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम राम नमो श्रीपादाय कृष्ण कृष्णाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामी नामे नमस्ते सारस्वती देवे गौरवाणी विचारिणे यदि विशेष शून्यवादी पाश्चात्येष्टारिणे मुखं करोति वाचालं भंगुं नंगायदेगिरिं यत्प्रपातमहं वन्दे श्रीगुरुदिनकारणं परमानन्दमाधवं श्रीचैतन्येश्वरम् हरे कृष्णा निष्ठा भक्ति मात्र का बड़ा धन्यवाद आप सभी भक्तों का बहुत धन्यवाद आपने मेरे को यहाँ पर आमंत्रित किया कि मैं बलराम जी के महिमा में कुछ बोल सकूं। वैसे बलराम जी जो हैं जितनी वो सेवा करते हैं उतना सेवा और कोई भी नहीं करता क्योंकि वे सारे अनंत शेष के रूप में जो वो प्रकट होते हैं तो अनंत शेष का मतलब यह है कि जो अनंत सेवाएं कर दें और अनंत सेवाएं करने के बाद अगर कुछ शेष बच जाए वैसे अनंत के बाद क्या शेष बचेगा पर अगर कुछ शेष बच भी जाए तो भी वो पूरा करते हैं तो बलराम जी है वास्तव में। तो इसलिए बलराम जी का होना भगवान श्री कृष्ण की जो लीलाएं हैं उन्हें बहुत ही विशेष रोल है उनका। और अगर कोई व्यक्ति अगर सेवा कर पा रहा है उसमें अगर ये दासत्व का जो भाव है ये दासत्व का भाव आता है तो बलराम जी से आता है क्योंकि भगवान श्री कृष्ण कौन है सुप्रीम पर्सनैलिटी ऑफ गॉड हेड और बलराम जी है सुप्रीम पर्सनैलिटी ऑफ सर्विटर गॉड हेड यानी कि है तो यही भगवान लेकिन ये वास्तव में सेवा करते हैं भगवान श्री कृष्ण के ऐसा रहता है। तो श्री कृष्णदास कविराज गोस्वामी बता रहे हैं किस तरह से जो अग्नि होती है अग्नि जलती है और अग्नि में ना लपटे भी होती हैं राइट। अब जो लपटे होती हैं ये अग्नि से निकल रही हैं और ये लेकिन लपटे बड़ी बड़ी होती हैं ये तो लेकिन आती है अग्नि से ही है और ये अग्नि की जो ऊष्मा है उसको और फैलाती है लाइक दैट। तो उस प्रकार से बलराम जी और जितने भी भगवान के अवतार हैं वो आती इनसे हैं वो आते तो भगवान श्री कृष्ण से ही हैं लेकिन जो पहला एक्सपेंशन होता है भगवान श्री कृष्ण का पहला एक्सपेंशन है बलराम जी के रूप में पहला एक्सपेंशन कृष्णा फर्स्ट एक्सपेंशन है बलराम उसके बाद फिर भगवान कहते हैं अब दाऊ जी अब आप देख लो बाकी एक्सपेंशन।
उसके बाद फिर उसके बाद चतुर्युग आते हैं, वासुदेव, संकर्षण, अनिरुद्ध, प्रद्युम्न, वो बलराम जी से आते हैं। इसे फिर वासुदेव जी से नारायण आएंगे, नारायण से फिर से आएंगे वासुदेव, संकर्षण, अनिरुद्ध, प्रद्युम्न, ये फिर सारे एक्सपेंशन आते हैं। लेकिन भगवान के पहले एक्सपेंशन है तो बलराम जी है, जो बलराम जी ना उनको बाकी सब कुछ संभाल लेते हैं, बाकी सारे अवतार वगैरह मैं देख लूंगा, कोई समस्या वाली बात नहीं है। जो दशा बता रहे हैं उनमें वहां से बलराम जी इंक्लूडेड है, बलराम जी इज एन अवतार, कृष्ण के एक्सपेंशन है। कृष्ण जो है दशा अवतार में नहीं आते, बिकॉज वो अवतारी है, ही इज अ सोर्स ऑफ इनकार्नेशन, तो अवतारी है। लेकिन बलराम जो है वो एक्सपेंशन है भगवान श्री कृष्ण का, और हमेशा सेवा की भावना के लिए आतुर रहते हैं। हालांकि ओरिजिनली देखा जाए तो भगवान श्री कृष्ण का संबंध वो है बलराम जी के साथ, और वो अपनी लीलाओं का एक्सपेंशन करते हैं जब राम जी के रूप में आते हैं। तो राम जी का एक्सपेंशन सॉरी राम जी के साथ होते हैं लक्ष्मण जी, ये लक्ष्मण जी हमेशा सेवा करने के लिए बहुत आतुर हैं जी। लेकिन चैतन्य चरितमानस में आता है कि ना लक्ष्मण जी को संतोष नहीं हुआ भाई बन करके, क्यों? क्योंकि ये जो है बड़े भैया है राम जी, लक्ष्मण जी छोटे भैया हैं, तो दादागिरी किसी चलेगी, दादागिरी चलेगी बड़े भैया की चलेगी, तो इसलिए जी भर के सेवा नहीं कर पाते थे, मन चाहे तरीके से सेवा नहीं कर पाते थे। जहां कहीं क्रोध करना होता था राम जी कहते थे लक्ष्मण लक्ष्मण नहीं, लेकिन ये तो आपका इंसल्ट नहीं, लक्ष्मण लक्ष्मण, तो जी भर के सेवा नहीं कर रहा, मतलब जिनकी थोड़ी पिटाई विटाई करनी थी वो करने नहीं दी इन्होंने मेरे को, तो डिसाइड किया अगली बार मैं बड़ा भाई बनूंगा। यस, अगली बार जब आएंगे मैं बड़ा भाई बनूंगा। तो फिर तब आते हैं बलराम जी के रूप में, बड़े भाई के रूप में आते हैं, फिर ये हक जमा पाते हैं। हालांकि इसके बाद भी होता है कि भगवान श्री कृष्ण से सेवा नहीं लेते, कहते भाई आप तो बड़े भैया हैं, बड़े भैया से हम बड़ा कैसे सेवा ले सकते हैं, ये बड़ी दिक्कत है। छोटा भाई बनो तो दिक्कत, बड़ा भाई बनो तो दिक्कत, क्या किया जाए। तो तीसरी बार जब आए तो नित्यानंद बलराम के रूप में आए, परिवार ही अलग कर लिया, तुम्हारे तो मैं परिवार में जमीन आऊंगा ही नहीं, जब भी आओ छोटा भाई बनो तो दादागिरी आप दिखाते हो, बड़ा भाई बनो कहते आप बड़े हैं जी, आप सेवा कैसे लेंगे, मेरे को तो लेकिन सेवा करनी है, आई एम सुप्रीम पर्सनालिटी और सर्विट और गॉड हेड। तो जब नित्यानंद बलराम के रूप में जब आते हैं कहते मैं फैमिली अलग कर रहा हूँ, क्या बड़ा छोटा, फिर देखता हूँ कैसे रोकते मेरे को। सो देन ही कम्स एज नित्यानंद बलराम। या तो बलराम जी जो है वो इस प्रकार से रक्षा करते हैं भगवान श्री कृष्ण, जिस तरह से आंखों की रक्षा जो है वो आईलिड्स करती हैं, बता रहे हैं कि जिस तरह से आईलिड्स आंख की रक्षा करती हैं, सेवा करती हैं आंखों की, उसी प्रकार से बलराम जी सेवा करते हैं। हालांकि लक्ष्मण के रूप में भी उन्होंने बहुत सेवा किया, ऐसा नहीं वो सेवा नहीं कर पाए, बहुत सेवा किया, बहुत सेवा किया लक्ष्मण जी ने। इनफैक्ट लक्ष्मण जी जो साथ साथ चला करते थे सीता और राम जी के, तो जहां जहां राम जी के कदम पड़ रहे हैं सीता मैया इंश्योर करती थी कि मेरे कदम उन पर ना पड़े, क्योंकि जहां जहां राम जी के चरण पड़ रहे हैं वो तो तीर्थ स्थल है, वो तो पूजनीय स्थान है, तो मैं वहां पांव कैसे रख सकती हूँ। तो जहां राम जी के पांव पड़ते थे उनके बगल में सीता जी के पांव पड़ते थे, उनके पीछे पीछे रहती थी लेकिन उनके पीछे नहीं चलेंगी, ताकि नहीं तो उनके पांव के पांव पर पांव रह जाएंगे, उनके पांव के निशान के ऊपर थोड़ा साइड होकर चला करती थी। और लेकिन लक्ष्मण जी ने देखा कि ना मैं अगर बहुत इस साइड हो जाऊंगा तो ना मैं दोनों चरणों को नहीं देख पाऊंगा, मैं इस साइड होगा, तो राम जी आगे चलते थे, सीता मैया यहाँ चलती थी, लक्ष्मण जी यहाँ चलते थे, ताकि इन दोनों चरणों के दर्शन कर सके, राम जी के भी और सीता मैया के भी, इन दोनों के चरणों के दर्शन कर सके, इस प्रकार से चला करते थे वो। तो उनका ध्यान ही रहता था, तो हृदय से पूजा अर्चना करते थे उनके चरणों की, जहां जहां चलेंगे लक्ष्मण जी सीता और राम जी के चरणों की आराधना करते चल रहे। येट एट द सेम टाइम ही इज वेरी कॉन्शियस कि राम जी की सेवा में ना कोई गड़बड़ कोई होने नहीं दूंगा मैं बिल्कुल। तो इसीलिए लक्ष्मण जी सोए नहीं 14 साल, ही डिड नॉट स्लीप इन द सर्विस ऑफ श्री राम, निद्रा देवी आई थी लक्ष्मण जी के पास, आइए थोड़ा सो जाइए, रेस्ट कर लीजिए, आप सोए नहीं इतने सालों से, ना, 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 मेरे होते हुए राम जी को आना पड़ा वनवास में, मैं नहीं सोने वाला, तुमको अगर जाना है ना सेवा करनी है ना सोने वाली, तो जाके उसकी उर्मिला की कर दो, वो होगी अयोध्या में उसकी सेवा कर दो, वो भी सोई नहीं इतने सालों से। उर्मिला जी के पास पहुंची निद्रा देवी, उर्मिला ने कहा मेरे पति नहीं सोए, लक्ष्मण नहीं सोए, मैं कैसे सो सकती हूँ, लो जी मेरी को सेवा स्वीकार नहीं कर रहा। तो राम जी के पास नहीं कहते, राम जी आपका कोई भक्त तो सेवा स्वीकार नहीं करता, मैं क्या करूँ। तो राम जी ने कहा ठीक है, कभी मेरी राम कथा चल रही हो और कभी अगर हरि कथा में अगर भक्त हल्के से इनअटेंटिव हो जाए, थोड़ा सा उनका ध्यान बट गया, तो तुम उनकी सेवा कर लेना, फिर तो खुश हो, हाँ चलो कोई तो मिलेगा। और कल को तो खाली मौके बहुत मिलते हैं निद्रा देवी को, भक्तों को सलाह देते क्लास के अंदर, इतनी बढ़िया नींद आती है, स्पेशली ये जूम के अंदर जब वीडियो ऑफ कर दो अगर तो बहुत ही बेहतरीन नींद आती है, क्योंकि वीडियो ऑफ ऑडियो ऑफ नाउ यू आर एब्सोल्युटली डिस्कनेक्टेड भाई, आप तो हम अपनी दुनिया में स्पीकर अपनी दुनिया में, एक आध घंटे बाद बोल देंगे प्रभु जी आपने बड़ी प्रेरणा भरी भरी आपने हमको कथा सुनाई, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जूम क्लासेस में ऑलरेडी पीपल आर डिस्ट्रैक्टेड, ऊपर से ऑडियो ऑफ और वीडियो ऑफ, फिर तो आप निश्चित रूप से अपनी दुनिया में गुम, खाना पीना दिस दैट, थोड़ी गपशप चलती रहती है बीच में, हाँ जी और सब ठीक चल रहा था, हाँ वो लगे हुए अपना वो लगे रहे, अपना यहाँ लगे रहते हैं और यहाँ फिर तो इसीलिए निद्रा देवी जो है सेवा कर देती है, लेकिन लक्ष्मण जी ने सेवा स्वीकार नहीं की, लक्ष्मण जी ने सेवा नहीं स्वीकार की, मैं तो राम जी की सेवा करनी, मैं कैसे सो सकता हूँ, मैं ही डिड नॉट स्लीप, तो लक्ष्मण जी के रूप में खूब सेवा की उन्होंने, लेकिन हाँ भगवान की सेवा करने के लिए जो आतुरता है ओ दैट इज अमेजिंग अली प्रेजेंट इन लॉर्ड बलराम, इनफैक्ट जिसके अंदर भी दासत्व का जो भाव आता है वो आता तो उन्हीं से ही है, इनफैक्ट पांचों रसों के अंदर सेवा करते हैं बलराम जी, अनंग मंजरी जो श्रीमती राधा रानी की बहन है, अनंग मंजरी वो बलराम जी का विस्तार है, तो अनंग मंजरी का भगवान श्री कृष्ण से क्या संबंध है, माधुर्य रस का संबंध है, माधुर्य रस में सेवा करते हैं बलराम जी एज अनंग मंजरी, अच्छा वात्सल्य रस में, वात्सल्य रस में एज दाऊ जी, दाऊ जी के अंदर वात्सल्य भी है और साख्य भाव भी है कि कृष्ण जो है मैं उनके साथ सखा भी हूँ, साथ में उनकी धागा भाव माता पिता भाव भी, उनकी रक्षा करनी मेरे को, ओके अच्छा दासत्व का भाव, यस गुरु के रूप में, जब गुरु के रूप में अपना विस्तार करते हैं वो तो दास के भाव में, दास रस में सेवा करते हैं भगवान श्री कृष्ण जी, इसलिए एक होते हैं समष्टि गुरु, एक होते हैं वैष्टि गुरु, यानी एक है एग्रीगेट तत्व और एक है इंडिविजुअल, एग्रीगेट तत्व गुरु तत्व जो है वो है बलराम जी, और इंडिविजुअली हमारे जीवन में आते हैं जो भक्त आते हैं, जो हमारे गुरुजन आते हैं, श्री प्रभुपाद जी हमारे दीक्षा गुरु, हमारे शिक्षक गुरु, हमारे मेंटर्स, ये हमारे गाइड करते हैं डे टू डे लाइफ के अंदर, ये बलराम जी के ही विस्तार माने जाते हैं, लेकिन ये इनसे पूछे अगर आपने आपको क्या मानते हैं, तो हमने आपको दास मानते हैं, हम तो कृष्ण के दास हैं, हम तो कृष्ण के सेवक हैं, सो इस प्रकार से दास रस में भी सेवा करते हैं बलराम जी, और साथ ही शांत रस में भी सेवा करते हैं बलराम जी, शांत रस में सेवा भला कैसे करते हैं, जितनी भगवान श्री कृष्ण की पोशाक है वो बलराम ब्रांड की है, भगवान का बिस्तर बलराम ब्रांड, भगवान का ऑल्टर बलराम ब्रांड, मृदंगा बलराम ब्रांड, जो कुछ भी है उनका जूते चप्पल धाम, हिज एंटायर प्लेनेट गोलोक वृंदावन किसका बना हुआ है, बलराम ब्रांड, इतना ज्यादा ब्रांड कॉन्शियस गॉड और कोई नहीं है, कृष्ण के अलावा और कोई है नहीं, कृष्ण से पूछ लो भैया आपका और कोई ब्रांड नहीं है आपके पास, एडिडास रीबॉक और कोई ब्रांड इस्तेमाल नहीं करता हूँ, कृष्ण कहते नहीं मेरा एक ही ब्रांड है, आई एम वेरी ब्रांड कॉन्शियस बलराम ब्रांड, दैट्स इट, मेरे कपड़े बलराम ब्रांड के, मेरे जूते बलराम ब्रांड के, मेरा धाम बलराम ब्रांड का, मेरा ऑल्टर बलराम ब्रांड, मेरा रिप्रेजेंटेटिव बलराम ब्रांड, बलराम ब्रांड बलराम ब्रांड बलराम ब्रांड, एक ही ब्रांड है जी भगवान श्री कृष्ण का बलराम ब्रांड, और वो किस प्रकार सेवा कर रहे हैं, वहां पर शांत रस में सेवा कर रहे हैं, तो जो मृदंगा है दिस बलराम जी, इसलिए हम कभी भी मृदंगा को ऐसे जमीन पर नहीं रखते, बिकॉज ये दाऊ जी है बाबा, दाऊ जी है, तो इसीलिए इस प्रकार से पांचों रसों में सेवा करते हैं भगवान श्री कृष्ण की बलराम, ये उनकी सेवा की आतुरता है, कि सो एंशियस टू सर्व कृष्ण, सो मच एंशियस, और उनकी सेवा की भावना को देख करके इसलिए जो यशोदा मैया वो निश्चिंत रहती है, कहते अरे दाऊ है ना ठीक है, मुझे चिंता की जरूरत नहीं है, दाऊ जी भी कहते हैं मैया चिंता मत कर, मैं जा रहा हूँ ना साथ में, मैं जा रहा हूँ ना साथ में, आप बिल्कुल चिंता मत करो, तो यशोदा मैया घर पे एश्योर्ड रहती है, उनका मन में बहुत सांत्वना रहती है कि अरे चलो बलराम है कृष्ण के साथ तो कृष्ण को कुछ नहीं होगा, तो बलराम का नाम भी ऐसे दिया हुआ है ना बलराम, तो बहुत बल है उनके अंदर, आध्यात्मिक बल भी उनके अंदर तो यशोदा मैया को एश्योरेंस इसी वजह से रहती है, और भगवान श्री कृष्ण की लीलाओं के अंदर जितने भी अंतरंग लीलाएं हैं वो सब लीलाओं में ना और कोई भले ही मोहित हो भ्रमित हो लेकिन बलराम जी कभी भ्रमित नहीं होते, मतलब बड़े रेयर ओकेशंस हुए कभी वो अगर भ्रमित हुए हो वही भगवान श्री कृष्ण की इच्छा से हुआ हुआ, अदरवाइज ही नोज एवरीथिंग, जैसे कालिया के साथ कालिया ने क्या किया, भगवान श्री कृष्ण को ऐसे बांध लिया, अब कृष्ण ऐसे मूर्छित पड़े हुए हैं, मूर्छित नहीं है इंतजार कर रहे हैं, किसका इंतजार कर रहे हैं, इंतजार कर रहे हैं ब्रजवासियों का, गोपियों का इंतजार कर रहे हैं, गोपियां आएंगी तो एक्शन शुरू होगा जी, उससे पहले एक्शन कर रहे हैं फायदा क्या, तो इसलिए जब तो भाई तो ऑडियंस ना तो भाई बात नहीं बनती, पहले ऑडियंस आने चाहिए, ब्रजवासी जो है हमारी ऑडियंस है पहले वो आएंगे, तो इसलिए ऐसे पड़े हुए जी, जैसे देखा ब्रजवासी आ गए, ब्रजवासी आ गए तो गोपी आ गई क्या, गोपी आ गए, अब उसकी पिटाई शुरू करते, उसके बाद फिर इन्होंने पिटाई की, अब ये सब बलराम जी देख रहे थे ये कृष्णा ना माई गॉड, इसको तो मतलब ऑडियंस चाहिए और बिना ऑडियंस के कोई ड्रामा करना नहीं, इनको लीला करनी नहीं है, अब सारे ब्रजवासी आ गए, अब देख लिया इसने एक आंख से गया सब आ गए सब आ गए सब आ गए सब आ गए, अब काले की पिटाई करनी शुरू हुई, और पिटाई भी कैसे करे, डांस कर करके पिटाई की भगवान श्री कृष्ण ने,
अब जब काले के ऊपर जब भगवान नृत्य कर रहे हैं, भगवान श्री कृष्ण की खास बातें देखिए, भगवान नृत्य जो कर रहे हैं काले के ऊपर, मतलब एक हुड से दूसरे हुड के ऊपर डांस करना सबसे इंपॉर्टेंट होता है डांसर के लिए, कि स्टेज स्टेबल होना चाहिए। से कभी हम डांसर कर कभी मंगाते ना हम यहाँ पर जन्माष्टमी में, डांसर कहते हैं देखिए ये ना ये हिलना नहीं चाहिए, हाँ हमारा डांस खराब हो जाएगा, ये हिलना नहीं चाहिए। हाँ बिल्कुल जी, उसके पेच पे एक्स्ट्रा कसे जाते हैं ताकि भाई डांसर के लिए ये स्टेज जो हिलना नहीं चाहिए। भगवान श्री कृष्ण डांस कर रहे हैं हिलते हुए स्टेज के ऊपर, हिलता हुआ स्टेज हो साथ साथ में स्लिपरी स्टेज हो, लो सांप का ऊपर तो स्लिपरी होता है, तो ये अगर वो स्टेबल भी हो तो कोई फिसल के भाई नीचे गिर जाए। सो कृष्णा इज डांसिंग ऑन स्लिपरी एंड मूविंग स्टेज, एंड दैट टू एक स्टेज से दूसरे स्टेज से दूसरे स्टेज से दूसरे स्टेज से तीसरे से चौथे, इसके ऊपर डांस कर रहे हैं भगवान श्री कृष्ण। उस पर बलराम जी देख रहे थे, ये देखो अभी डांसिंग शुरू हो गई है ये कन्हैया की। हाँ तो ना कृष्ण को बोले कह रहे ये आपको सांप के ऊपर डांस करने इतना शौक है, है ये चाइना का माल कालिया, आप हमारे ऊपर डांस कर लेते भाई, हम भी तो आनंद शेष हैं, हमारे ऊपर डांस कर लेते आप, ये चाइना ब्रांड का ये नकली इंसान ये नकली सांप इसके ऊपर डांस कर रहे हो, क्या क्या मिलेगा आपको, क्या घटिया क्वालिटी का सांप है हमारा, देखो इंडियन ब्रांड एकदम चकाचक आपको देते हम। तो बलराम जी के अंदर ये इच्छा थी ना, आपने उसके ऊपर डांस कर लिया, हमारे ऊपर डांस किया नहीं, चाइना माल आपको ज्यादा पसंद है, आपका खुद का माल आपको पसंद नहीं है, हमको बोल दिया होता आपने। अब बलराम जी के अंदर ये इच्छा थी, अब बलराम जी के अंदर क्योंकि ये इच्छा थी तो एक समय अनंत शेष के रूप में उन्होंने बात बोली थी भगवान को, कहता प्रभु आप काले के ऊपर डांस किया, हाँ और ढक्कन के ऊपर डांस किया आप, बाद में काले को आपने अपने बाइक भी बनाया। एक्चुअली कृष्ण बलराम जो है एक समय, एक पुराण में आता है ऐसा कि जब मथुरा गए थे ना तो अक्रूर जी को बोला आप चलो जी आ गया, हम पीछे पीछे आए, तो काले को बोला गया था काले आ जाओ भाई, उसको बाइक बनाया कृष्ण बलराम ने। तो मथुरा पहुंचे किसमें, काले में बैठ करके, इसलिए बलराम जी को सोच रहे थे मतलब उसको बाइक ही बना ली अपनी आपने, उसको अपने अपना स्टेज बना लिया अपने, अरे हमारे हमसे भी खूब सेवा ले ली होती आपने। तो एक समय अनंत शेष के रूप में जब बलराम जी थे तो बोले कहते हैं देखो प्रभु आपने काली बनाया डांस किया, मेरे बड़ी इच्छा थी कि ना आप मेरे ऊपर नाचते भाई, मेरा भी सौभाग्य होता, उसको चरणों का स्पर्श मिल गया कालिया को, और मैं देख रहा था काले के हरे घोड़ के ऊपर वहां मणि थे और मणि के ऊपर आपके पांव पड़े थे, पांव पड़े थे आपके पांव के निशान पड़े थे मणियों के ऊपर, और मणियों से जो रोशनी निकल रही थी आकाश के ऊपर, आकाश में ना आपके पांव के निशान लगा नजर आया, जैसे प्रोजेक्टर होता है ना, प्रोजेक्टर ऊपर कुछ रख दें अगर तो ऊपर वो नजर आएगा उस सारे चिन्ह वगैरह, तो भगवान श्री कृष्ण चरणों के चिन्ह है बादलों के ऊपर नजर आते थे, बादल क्या थे स्क्रीन, और इसके यहाँ से मणियों से निकलने वाली रोशनी, भगवान श्री कृष्ण पांव का निशान पड़ा हुआ है, पांव के निशान को लेकर के उसने ऊपर प्रोजेक्ट कर दिया भगवान के चरणों के निशान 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 निशान। भाई ये सौभाग्य हमें प्राप्त ना हुआ, तो अनंत शेष जी ने बोला मेरे को भी सौभाग्य चाहिए प्रभु, मैं आपको ऐसे बैठा रहता हूँ आपने एक बार मेरे को याद नहीं किया प्लीज, भगवान ने कहा ठीक है ऑल राइट। भगवान ने फिर उस वक्त बिकॉज एट दैट टाइम ही टोल्ड द क्षीर सागर, क्षीर सागर भाई तुम बन जाओ, ऐसा करो वो यमुना बन जाओ, ठीक है मैं डांस करूंगा अभी इसके ऊपर, अनंत शेष को बड़ी इच्छा हो रखी है, ठीक है जी। तो ना कावेरी उसने प्रार्थना कर दी, उसको कहते प्रभु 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 जो ऐसे डांस कर ही रहे हैं, यमुना को जब ये आपने विशेष सौभाग्य दिया तो हमने क्या बिगाड़ा है आपका, तो आप तो मेरे ऊपर मतलब आप मेरे को भी अगर सम्मिलित कर लेते तो इस लीला में तो बड़ा अच्छा रहता। तो भगवान ने कावेरी को भी बुला लिया, तो कावेरी वाज आल्सो देयर, क्षीर सागर वाज आल्सो देयर, और फिर भगवान श्री कृष्ण जो है भगवान जो है भगवान विष्णु नारायण के रूप में ही वाज देयर एज कृष्ण, ही वाज देयर डांसिंग ऑन द हुड्स ऑफ अनंत शेष। तो इस प्रकार की आतुरता दिखाना सेवा के समय, दिस इज सो मच यूनिक टू लॉर्ड बलराम। तो इस प्रकार से भगवान ने उनकी इच्छा पूरी की, और अभी जैसे जन्माष्टमी आ रही है तो जन्माष्टमी के मौके में जानते हैं सबसे पहले जो छह पुत्र आए देवकी के घर में, उसके बाद बलराम जी आए, और बलराम जी का जो आना था इट वॉज कंसिडर्ड कि ना वो गर्भपात हो गया उनका, एंड सेवंथ जो चाइल्ड था वो इट फेल, इट वॉज नो मोर देयर। उसके बाद फिर आठवां पुत्र हुआ, सातवां पुत्र, अब सबसे बड़ी कंफ्यूजन कंस को ये थी कि ना अब ये जो आठवां आया इसको मैं सातवां काउंट करूं या आठवां काउंट करूं, क्योंकि खतरा तो है मेरे को आठवें वाले से आठवां मेरे को मारेगा, लेकिन वो तो प्रेगनेंसी फेल हो गई थी फॉल हो गई थी, इसलिए तो अब ये जो है सातवां है आठवां है। तो बलराम जी के आने से क्या होता है, जितने भी दुष्प्रवृत्तियां हैं
इविल इफेक्ट्स हैं, ये सब के सब जो है भ्रमित होने शुरू हो जाते हैं। जो भक्त होंगे उनको ज्ञान मिलेगा, और जो संसारी लोग होंगे वो कंफ्यूज होते रहेंगे, वो भ्रमित होते रहेंगे। कंस बिकेम कंफ्यूज्ड बिकॉज द अपीयरेंस ऑफ लॉर्ड बलराम। बलराम जी आए और उसका कुख तैयार किया, ही प्रिपेयर्ड एवरीथिंग, कह रहा ओके भगवान आने वाले हैं, ये कुख को तैयार किया। उसके बाद सारे प्लैनेट्स को बोला, जितने भी प्लैनेट्स हैं उनको बोला, ए लाइन में लग करके वेलकम करना है, भगवान आ रहे हैं अभी, कृष्ण आ रहे हैं अभी, ठीक है। सबने कहा ओ दाऊ जी अभी बोल के गए हैं, प्रिपेयर करो भाई, ए शनि यहाँ लग, भाई ए गुरु यहाँ लग जाओ, राहु तुम क्या मतलब राहु मतलब पागल है तुम, गए यहाँ यहाँ हो भगवान आने वाले ना, तुम यहाँ यहाँ लगो, तुम यहाँ लगो, शुक्र आप यहाँ लगिए जी, हाँ यहाँ यहाँ लगिए, चलो सब तैयार हो जाओ जी, अभी दाऊ जी का अनाउंसमेंट हुई है कि कृष्ण आ रहे हैं, लेट्स मेक मोस्ट ऑस्पिशियस कॉन्स्टिलेशन, ठीक है जी, चलो सब तैयार रहो, दाऊ जी का अनाउंसमेंट हुई है, चलो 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 चलो। सारे प्लैनेट्स ने अपने आपको रीअरेंज किया टू वेलकम कृष्णा, ये जब कृष्णा आया उसके बाद तो हमने सबसे ऑस्पिशियस कॉन्स्टिलेशन बना लिया ऐसा। फिर उसके बाद फिर वो रोहिणी जी के घर में चले गए बलराम जी, एंड देन ही अपीयर्ड एज दाऊ जी एज बलराम ऐसा। तो बलराम जी जो है उनका कार्य क्या होता है, फील्ड को तैयार करना। हमारे हृदय में भी जो है, हमारे हृदय को तैयार करने के लिए पहले बलराम जी आते हैं गुरु के रूप में। गुरु की जो इंस्ट्रक्शंस हैं, गुरु की इंस्ट्रक्शंस हमारे हृदय की फील्ड को तैयार करती हैं कि हम कृष्ण को यहाँ पर वेलकम कर सकें। तो पहले आके दाऊ जी आएंगे। अच्छा, दाऊ जी के पास है क्या? हल, यस। और हल का मतलब होता है समस्याओं का हल, यानी सॉल्यूशंस। तो सारी समस्याओं के सॉल्यूशंस भी किसके पास है? जिनके पास हल है, हलधर, हलधर है बलराम जी। तो ये आकर क्या करते हैं, हमारे हृदय की गुड़ाई कर देते हैं। ये बंजर जमीन, बंजर जमीन में अगर बीज बोया जाए यार कहाँ कुछ होने वाला है, भले ही बीज कितना पोटेंट हो लेकिन अगर जमीन ही बंजर है तो फिर कुछ होने वाला नहीं है। तो इसीलिए जमीन को उपजाऊ बनाना बहुत अधिक आवश्यक है। तो जमीन भला उपजाऊ कैसे बनती है? जमीन उपजाऊ बनती है ये श्रवण कीर्तन की विधि से, ये उपजाऊ बनती है गुरु की कृपा से, बलराम जी की कृपा से ये जमीन उपजाऊ बनती है। इसीलिए हल लेकर के पहले इसको सॉफ्ट बनाते हैं। ये हार्ड जमीन में कुछ नहीं होने वाला जी ना। जैसे कि अहिल्या थी ना, वो इंद्र के संपर्क में आई तो पत्थर बन गई, राइट। लेकिन राम जी का नाम लेती रही तो ये जो पत्थर था एक दिन ये चला गया, एंड देन शी कुड रिज्यूम हर ओरिजिनल फॉर्म। उस प्रकार से हमारे हृदय ओरिजिनली तो वैसे बड़ा सॉफ्ट है बिकॉज इट बिलोंग्स टू कृष्णा, लेकिन इंद्र तृप्ति के संपर्क में आने के बाद अब ये पत्थर जैसा हो गया है, इंद्र भोग की इच्छाओं की वजह से वह पत्थर जैसा हो गया। इसलिए इस पथरीले बंजर जमीन के ऊपर इसको सॉफ्ट बनाना बड़ा जरूरी है। तो ये सॉफ्ट बना कैसे बनता है? ये सॉफ्ट बनता है तो बलराम जी की कृपा से बनता है। जब गुरु के आदेश होते हैं, गुरु कभी हमें डांट लगाते हैं, गुरु हमें इंस्ट्रक्शंस देते हैं, गुरु हमें स्नेह दिखाते हैं, गुरु हमें सेवा में लगाते हैं, ये करने के बाद हमारा हृदय सॉफ्ट होता है। सो गुरु की जो स्थिति है वो बहुत ही ज्यादा ऊंची है। गुरु, गु का मतलब नर्क, रु का मतलब निकालने वाला, जो नार के जीवन से निकाल दे वो है गुरु। गु का मतलब है इंद्रिय तृप्ति, इंद्रिय भोग की इच्छाओं से जो हमें निकाल ले वो है वास्तव में गुरु। अज्ञानता के अंधकार से निकाल दे वो है गुरु। तो ये कार्य करते कौन है? ये कार्य करते हैं बलराम जी। बलराम जी अज्ञानता से हमको निकालते हैं। उनका नाम है क्या? बल राम, बल राम। बल का मतलब आध्यात्मिक बल, क्योंकि अपने अंदर ऑब्स्टिकल से लड़ने के लिए हम हृदय की काम वासनाएं हैं, क्रोध है, ईर्ष्या है, द्वेष है, मोह है, अहंकार है, इस सब से लड़ने के लिए बहुत जान लगानी पड़ती है, उसके लिए बहुत ताकत चाहिए होती है। तो ये भला ताकत कहाँ से आती है? ये ताकत आती है तो हमें बलराम जी से प्राप्त होती है, यस। इसलिए जब किसी ने पूछा श्रील भक्ति सिद्धांत महाराज से कि ना ये भला आध्यात्मिक बल कैसे प्राप्त होगा, उन्होंने कहा बाय गेटिंग अटैच्ड टू द लोटस फीट, बाय गेटिंग अटैच्ड टू द लोटस फीट ऑफ श्री गुरु वन गेट स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ। आध्यात्मिक शक्ति का स्रोत है वो आसक्ति, किसके प्रति आसक्ति? श्री गुरु के चरणों के प्रति आसक्ति से हमें शक्ति प्राप्त होती है, दैट वी कैन कॉन्कर ऑल द ऑब्स्टिकल्स ऑन द पाथ ऑफ भक्ति। तो भक्ति में आगे बढ़ रहे हैं तो संघर्ष होते हैं, उसके बाद व्यक्ति निराश हो जाता है, यार इतने समय से जपा कर रहा हूँ फिर आज भी मेरा मन भटक जाता है, क्या यार कब तक करूँ मैं, कब तक करूँ ये। तो आध्यात्मिक शक्ति की वजह से हम करते रहते हैं, लड़ते रहते हैं। उसके लिए चाहिए बल, आध्यात्मिक बल चाहिए इसके लिए, स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ चाहिए इसके लिए, काम वासनाओं से लड़ने के लिए स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ चाहिए, क्रोध से आक्रोश से लड़ने के लिए हमें स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ चाहिए, हमारे ईगो से लड़ने के लिए हमें स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ चाहिए।
वो भी एक दो दिन की बात नहीं है, एक दो साल की बात नहीं है, कि पूरे जीवन की बात है। पूरे जीवन भर अगर मुझे लड़ना है मुझे, तो उसके लिए शक्ति चाहिए, मिलती है मुझे बलराम जी से। दूसरा है राम। राम का मतलब होता है आध्यात्मिक आनंद, आध्यात्मिक आनंद। आध्यात्मिक आनंद से क्या होता है, हमें प्रेरणा मिलती है टू रिमेन ऑलवेज होपफुल इन कृष्णा कॉन्शियसनेस। ऐसा हम लोग जब नए नए आए थे तो हमको आनंद मिला था, कईयों की आंखों में आंसू आया करते थे नए नए आए थे प्रभु जी। जब राधिका रमन जी को देखा करते थे तो ऐसे झरझर आंखों से आंसू आया करते थे। अभी तो आंखें रेगिस्तान हो गई हैं, एक बूंद ना आती आंखों से आंसू। लेकिन जब उन दिनों को हम याद करते हैं कि हम जब राधिका रमन जी के दर्शन करते थे और आंखों से आंसू निकला करते थे, अरे क्या दिन थे वो, क्या दिन थे वो। तो ये जो आध्यात्मिक आनंद हमको मिला होता है, इसकी वजह से हम जर्नी को परस्यू कर पाते हैं, हम लोग आगे बढ़ पाते हैं, चलते रहते हैं, चलते रहते हैं, चलते रहते हैं, चलते रहते हैं। कभी निराशा होती भी, अगर मान लीजिए अगर आपको ऐसा हाल हो रहा है अगर भक्ति के अंदर, तो व्यक्ति याद करते हैं लेकिन यार आनंद तो है, आनंद मैंने अनुभव किया है। यस, मैंने आनंद अनुभव किया है। क्या कृष्ण भक्ति में आई हैव एक्सपीरियंस। लास्ट टाइम हम यात्रा में गए थे नवद्वीप में, कितना आनंद आया था। लास्ट टाइम वृंदावन गए थे, कितना आनंद आया था। लास्ट टाइम मैंने जब हरि कथा सुनी थी, कितना आनंद आया। आनंद तो है, लेकिन आज मेरे अंदर कुछ गड़बड़ी हो रखी है। तो वो जो आनंद है हमको पुश करता है कि हम भक्ति के रास्ते पे चलते रहें, चलते रहें, चलते रहें। भक्ति का रास्ता कैसा कैसा है ना, जैसे टनल में एंटर करना है। अगर हम टनल में एंटर करते हैं ना, तो टनल में जो रोशनी है पीछे की रोशनी कम होनी शुरू हो जाती है, आगे रोशनी नजर नहीं आ रही, पीछे की रोशनी कम हो जा रही है, क्योंकि हम आगे बढ़े जा रहे हैं, आगे बढ़े जा रहे हैं, आगे बढ़े जा रहे हैं। बीच का एक ऐसा समय आता है जब यहाँ की रोशनी भी पूरी जा चुकी है, आगे रोशनी नजर नहीं आ रही, यहाँ भी अंधेरा है, आगे भी अंधेरा है। क्या करें भाई, क्या करना चाहिए उसको? चलते रहना चाहिए, चलते रहना रुकना नहीं, चलते रहना रुकना नहीं, चलते रहना रुकना नहीं। पर क्या चीज है, ये चीज जो हमें इंस्पायर करती है कि हम चलते रहे रुके नहीं, चलते रहे रुके नहीं, वो है आनंद, ये स्पिरिचुअल ब्लिस, ये आध्यात्मिक आनंद, ये हमको पुश करता है, चलते रहे, चलते रहे, चलते रहे, चलते रहे। और हमारे आगे और भक्त भी चल रहे हैं, उनके आगे और भक्त भी चल रहे हैं, और इनके पीछे चलते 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 ना आगे रोशनी नजर आनी शुरू होती है। रोशनी नजर आ रही हो यार, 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 चलते रहो जी, चलते रहो, चलते रहो, चलते रहो। एंड देन वी कम टू दैट साइड, गोलोक वृंदावन। यस, तो इसलिए हमें बल रमण, बल राम दोनों चाहिए हमें। बड़े बड़े बलराम जी से प्राप्त होते हैं, रास्ते में ऑब्स्टिकल्स आएंगे, उनसे लड़ने के लिए ताकत चाहिए, वो भी दाऊ जी देंगे। लेकिन रास्ते में चलते रहे, चलते रहे, निराश ना हो, चलते रहे, चलते रहे। उसके लिए आध्यात्मिक आनंद की डोजेस मिलती रहती है, बीच बीच में, बीच बीच मिलती रहती है, वो जो मिलती रहती है तो उससे भी हमें प्रेरणा मिलती है। आई शुड परस्यू दिस जर्नी, आई शुड परस्यू दिस जर्नी, आई शुड कंटिन्यू दिस जर्नी। यस, मुझे करना चाहिए, चले चलो, चले चलो। तो इस प्रकार से बलराम, तो बलराम ऐसा। कई लोग कुछ चीजें हैं जो बलराम जी को लेकर बड़ी संदिग्ध रहती है, हालांकि उनकी लीलाओं के अंदर, जैसे फॉर एग्जाम्पल वाई ही सपोर्टेड दुर्योधन। दुर्योधन को जो गदा युद्ध सिखाया बलराम जी ने सिखाया, अब दुर्योधन है कौन? ये कलयुग का अवतार है जी, कलयुग के अवतार पे इतना इन्वेस्टमेंट करती उन्होंने, बताओ। और एंड ही वाज ऑलवेज पार्शियल टुवर्ड्स दुर्योधन, कहते अरे यार ये तो मतलब भगवान की एक्सपेंशन है, ऐसा वो क्यों करते थे? बलराम जी का मन में ये रहता था कि ना अगर मैं भी कृष्ण की साइड में हो जाऊँ तो कृष्ण को रस कैसे मिलेगा, अगर पांडव ऐसे पांडव में रस ले ही रहे हैं साथ में कृष्ण उनके साथ बलराम जी उनके साथ, तो रस वाला कैसा है मिलेगा? तो इसीलिए कृष्ण को रस देने के लिए आई एम सपोर्टिंग दुर्योधन, सो दैट कृष्ण में रिलेशन, अच्छा आप इस साइड हम इस साइड, ठीक है जी, देखते हैं जी। ये आनंद देने के लिए कृष्ण को, दैट्स व्हाई ही वुड सपोर्ट दुर्योधन। अदरवाइज नहीं, उनको दुर्योधन को प्यार है, वो कलयुग का अवतार है वो, तो एक्चुअली जो कलयुग था उसने भगवान से मांगा कि प्रभु आप द्वापर युग का खत्म हो रहा है, अब आप लीला समाप्त करके जा रहे हो, जब मैं आऊंगा लीला आपकी समाप्त हो चुकी, ये क्या ये यही का बात है, हमको भी लीला में को पार दीजिए ना। ठीक है, तेरे दुर्योधन का रोल लेते हैं, ठीक है जी, हाँ थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। तो द्वापर युग ने बोला अच्छा इसको रोल मिल रहा है, मतलब मेरे युग में आप आए, मेरे को रोल नहीं मिलेगा। उन्होंने कहा ठीक है, तू शकुनी मामा के रोल में आया, ठीक है जी। सो द्वापर युग वाज देयर एज शकुनी मामा, कलयुग वाज देयर एज दुर्योधन, ठीक है जी। भांजे हाँ जी, हम भी आए लीला में, आप भी आए मामा श्री, हाँ द्वापर युग है, हाँ तू कलयुग है, हाँ। लेकिन ये भगवान श्री कृष्ण की इच्छा से ऐसा हुआ कि लीला में भगवान ने दोनों को ये सेवा भागने का अवसर दिया ऐसा। बट यस, हम देखते हैं कि दुर्योधन के साथ वो इसलिए है, यू नो, बलराम जी जस्ट टू इंक्रीज रसा इन द लीला ऐसा। लेकिन दुर्योधन, लेकिन युद्ध में पार्ट नहीं लिया बलराम जी ने, युद्ध में पार्ट नहीं लिया, क्योंकि ना वो पहली बात ही वॉज नॉट इन फेवर ऑफ दिस कॉन्फ्लिक्ट, वॉर वगैरह, कृष्ण तुमको करना करो,
मैं तो जा रहा हूँ 30 सालों की यात्रा करने के लिए। सो 30 सालों की यात्रा उन्होंने की, लेकिन 30 सालों की यात्रा करते हुए एक जगह पे नहीं गए, एक तीर्थ पे नहीं गए, और वो तीर्थ था जगन्नाथपुरी। जगन्नाथपुरी जानबूझ के नहीं गए, क्योंकि जहां जहां पर अनंत शेष के रूप में या उनके सेवक के रूप में वहां जहां पर एक्टिव हैं, सक्रिय हैं, वहां पर 30 सालों में गए वो, लेकिन जगन्नाथपुरी में ना, क्योंकि भगवान के साथ उनको रख करके उनकी पूजा अर्चना हो रही है, ये मुझे स्वीकार नहीं है। मेरी मेरी उनके साथ रख के पूजा क्यों हो रही है भाई? मैं तो सेवक हूं उनका, मैं तो दास हूं उनका, तो दास को कैसे मालिक के बगल में खड़ा करके उनकी पूजा की जाती है? मैं इस बात को स्वीकार नहीं करता। मैं तीर्थ यात्रा करने जाऊंगा, लेकिन मैं जगन्नाथपुरी नहीं जाऊंगा। तो दाऊ जी जगन्नाथपुरी नहीं गए ये सोच करके, मैं तो दास मालिक के साथ खड़ा करके करके उसी पूजा अर्चना कैसे? नहीं जी नहीं, हम बिल्कुल स्वीकार नहीं करते इस बात को। अफकोर्स मैं रोम हर्षण सूत्र से भी मिले थे, आप जानते हैं, हु वाज वेरी एक्सपर्ट इन पुराणास, कथा वगैरह किया करते थे। तो जब बलराम जी आए, तो बलराम जी के आने पर उन्होंने कुछ स्वागत ही नहीं किया उनका, कम से कम यही बोलते थे भाई हमारे जो बलराम जी आए हैं हार भी स्वागत है। एंड देन कंटिन्यू कुछ नहीं, जस्ट कंटिन्यू हिज कथा। तो फिर ये देखा जाए वॉयलेशन ऑफ एटिकेट, और देखिए दैट टू सब लोग सीख रहे हैं आप अगर ये गलत एटिकेट फ्रॉम रोम हर्षण सूत्र। तो बलराम जी ने कहा यहाँ सबको इंपॉर्टेंट लेसन देना जरूरी है, रोम हर्षण सूत्र ने इतने समय तक हरी कथाएं की हैं, तो इसलिए इसको धाम भेजना भी जरूरी है, साथ ही इनको सबको लेसन भी सिखाना जरूरी है। तो ठीक है, ऑलराइट, उन्होंने घास का तिनका लिया, थ्रू ऑन रोम हर्षण सूत्र, फिनिश्ड देयर एंड देन वेंट बैक होम बैक टू गॉड। बस दाऊजी इनको मारे वो कहां जाएंगे, वो धाम ही जाएंगे। तो रोम हर्षण सूत्र जो इतने समय से हरि कथा करते आ रहे थे उनका कल्याण कर दिया उनको धाम भेज करके, और साथ ही जो जितने भी भक्त लोग थे उनको ये एटिकेट सिखाया कि कभी क्लास के अंदर अगर कोई सीनियर डिवोटी आ जाते हैं तो हमें उनको वेलकम करना चाहिए, नॉट दैट कि हम कथा के अब फ्लो में इतने जबरदस्त चले जा रहे हैं चले जा रहे हैं चले जा रहे हैं चले जा रहे हैं। उन्होंने कहा यार सीनियर का क्या, वो तो आते रहेंगे यार, नो ऐसा नहीं करना चाहिए। इन बिटवीन एनी सीनियर कम्स, इन द बिगिनिंग समबडी कम्स, इन बिटवीन समबडी कम्स, तो हमें क्या करना चाहिए, उनका स्वागत करना चाहिए। यस, कि हमारे बीच में रुक्मिणी कृष्ण प्रभु जी आ चुके हैं, हरी बोल, हार्दिक स्वागत है प्रभु जी का, प्रभु जी के आशीर्वाद से हम कुछ कथा कर पा रहे हैं, हार्दिक स्वागत है। गोपाल कृष्ण महाराज जी अगर अगर भी आ जाए, ऐसा होता है मेरे ऐसा हुआ था कि मैं आई वॉज गिविंग भगवद्गीता क्लास इन द इवनिंग, सो महाराज की भी हेमा मालिनी, तो ओ महाराज है साथ में हेमा मालिनी भी है, सो मुझे लगा लेकिन अभी स्टोरी मेरी आधी हुई हुई है, आधी बची हुई है, स्टोरी पूरी कर दूं फिर करूं। नहीं नहीं यार, तब तो गुरु जी निकल जाएंगे, गुरुदेव निकल जाएंगे ना, मुझे अभी महाराज को वेलकम करना होगा। सो देन आई वेलकम गोपाल कृष्ण महाराज एंड अलॉन्ग विद हिम हेमा मालिनी जी का भी वेलकम किया कि भाई ओके, वो महाराज का सानिध्य लेकर के यहाँ पर आएंगे, उनका भी हार्दिक स्वागत है। Sometimes we have to do this also when we welcome some guests, और अगर गुरु आए या वैष्णव, कोई भी वैष्णव हमसे सीनियर डिवोटी अगर आए, and we are giving हरी कथा, we are giving lecture, we are doing preaching, so we should at least pay our obeisances। अगर कोई बोला नहीं है, मान लिया कथा कंटिन्यू भी अगर कर रहे हैं तो ऐसे कर रहे हैं, तो आपने उनको प्रणाम कर दिया, at least showing some gesture should be there। So रोम हर्षण सूत्र जो थे, no doubt he was also a very very exalted devotee। तो ये जो ऐसा हुआ कि उन्होंने बलराम जी के प्रति सम्मान व्यक्त नहीं किया, ये बलराम जी की इच्छा से हुआ, इनका कल्याण भी करना है, सबको सिखाना भी है, that we should respect the devotees, respect the devotees when somebody comes in हरि कथा, when we are doing preaching। तो इसलिए इस प्रकार से वो शिक्षा भी उन्होंने दी, ऐसा भी था। और निश्चित रूप से बलराम जी जो हैं वो कृष्ण की सेवा करते हैं हर प्रकार से। इनफैक्ट वसुदेव जी जब आए और कृष्ण कैरी कर रहे हैं और जा रहे हैं अभी मथुरा की ओर, मथुरा से जा रहे हैं वृंदावन की ओर, तो जब वो जा रहे थे तो उस वक्त एट दैट टाइम पीछे से आगे अनंत शेष जी, और अनंत शेष जी ने पीछे से छत्री की तरह कार्य किया कि भाई अरे तुम्हारा बहुत हो गया भाई, बादलों इतने खुश हो रखे तुम लोग, एक्चुअली बादल बड़े खुश थे कि प्रभु ने हमारा कॉम्प्लेक्शन लिया, कृष्णा हैज टेकन आवर कॉम्प्लेक्शन, भाई हमारे तो पीढ़ियां तर गई थी, कृष्णा हैज टेकन आवर कॉम्प्लेक्शन, कृष्णा हैज घन श्याम, सो घन है कौन, बादल, तो कृष्णा हैज टेकन आवर कॉम्प्लेक्शन, तो बड़े खुश थे वो, बारिश किए जाए किए जाए। तो भगवान ने फिर क्या, तो बलराम जी ने क्या किया, अनंत शेष के रूप में आकर के ऊपर से छतरी कर दी इतनी कि चरणों पे थोड़ा जल गिर जाए ताकि तुम दुखी भी ना हो, तेरी सेवा रोक दी मैंने, नहीं ऐसा नहीं है तेरी सेवा नहीं रोक रहा मैं, लेकिन थोड़ा जल गिरेगा तो चरणों में गिरेगा। लेकिन पीछे है वसुदेव जी के पीछे पीछे है, क्यों, क्योंकि द वन हु इज कैरिंग कृष्णा, उसके लिए दास अनुदास का रोल करते हैं बलराम जी, एंड आई एम सर्वेंट ऑफ द सर्वेंट, वसुदेव जी यू आर सर्वेंट ऑफ कृष्णा, यू आर
प्रभु जी का डिस्कनेक्ट हो गया। हरे कृष्ण माता जी, आई थिंक वो अभी ज्वाइन करेंगे, शायद नेटवर्क इश्यू होगा। ओके, वी विल वेट। हरे कृष्णा, हरे राम, हरे राम, राम राम, हरे हरे। हाँ जी, बिकॉज हम हरे कृष्णा माता जी। यस, सो आई वाज सेइंग द लीला की ना, फिर दाऊ जी को पता लगा किसने किया है, किसने किया है। आ गए दाऊ जी, भाई बोले कृष्णा क्या, अरे कृष्णा किसने बांध दिया तेरे को, मैं देखता हूँ किसने तेरे साथ ये हाल क्या है, कौन है वो, कौन है वो। यशोदा माई आ गई, यशोदा माई हाथ में छड़ी थी, कहते मैं हूँ, एनी प्रॉब्लम। बलराम जी ने कहा, ओ आपने बांधा क्या कृष्ण को, कहता मैंने बांधा है, तू बड़ा छोड़ा तो बोला था अभी, कौन है वो, कौन है वो, मैं हूँ, क्या करेगा तू। कहता है कृष्णा तेरे को ना चोरी नहीं करनी चाहिए यार, तू बाहर के चोरी करता ना मैं संभाल लेता यार, तेरे को अपना घर ही मिला था चोरी करने के लिए, यहाँ पे कुछ नहीं कर पाऊंगा। दाऊ आप मेरी मदद करने के लिए आए थे, आप वो पार्टी को ज्वाइन कर रहे हो, यशोदा मैया कहते हैं यार, यशोदा मैया हमारी कुछ नहीं चलने वाली, अरे कुछ ट्राई तो कर, ट्राई कौन है जिसको आपने बांध के रखा हुआ है, कौन है, कौन है। देखिए सारे अवतारों के स्रोत है, इनसे राम आते हैं, इनसे नरसिंह आते हैं, इनसे वामन आते हैं, इनसे वरुण आते हैं, इनसे सारे अवतार आते हैं, इनसे ये सारे अवतारों के स्रोत है। मैंने कहा अच्छा, और तू क्या है। मेरे से भी अवतार आते हैं, मेरे से आनंद शेष आते हैं, मेरे से लक्ष्मण आते हैं, मेरे से भी अवतार आते हैं। अच्छा, सारे अवतारों को मेरा घर मिला है, हैं? कहते छड़ी देखिए बलराम, जो छड़ी चलती है ना सारे अवतार भाग लेते हैं, तो चले छड़ी। अरे यार तू बिल्कुल दाल गलने वाले नहीं है। तो बलराम जी बोले, देख कृष्णा तू ना यार घर पे अपने घर पे काम कर दिया यार, किसी और घर में चोरी करता तो मैं निकाल लेता यार, यशोदा मैया आगे हमारी कुछ नहीं चलने वाली, मैं जा रहा हूँ अब। कहते हैं दाऊ जी, बलराम जी कह रहे मैं क्या करूँ कृष्णा, तूने अपने घर में चोरी की यार, तो इसीलिए वो हताश हो रखे हैं, कृष्ण हताश हो रखे हैं, एक मेरी आखिरी हेल्प थी बलराम, बलराम जी नॉट हेल्पिंग मी। और बलराम जी वो सोच रहे अरे मैं मतलब मैं कृष्ण की मदद करने के लिए आया था, मैं असहाय होकर वो स्नेह में वो भी रोए जा रहे हैं, दोनों भाई रो रहे हैं, यशोदा मैया हाथ में खड़ी है। कहते हो गया तुम दोनों का भाई, बलराम जाओ भाई, जा रहा हूँ जी बलराम। So that is ये लीलाओं के अंदर ऐसे सहयोग देते हैं। Yes, so Krishna is always there in his wonderful sweet leelas. Yeah, और हम देखते हैं कृष्ण बलराम, oh such a beautiful deities in Radha Radhi Raman temple. Oh my God, such beautiful deities are there, Krishna and Balram. So we are fortunate कि पूरे हमारे दिल्ली NCR के अंदर बलराम जी खुद उपस्थित हैं, और वो हैं कहाँ पर, श्री श्री राधा राधे रमन टेम्पल कृष्ण बलराम मंदिर के अंदर, और इतने सुंदर, oh my God, amazing, amazing सुंदर नाम की।
नेक्स्ट में किसी व्यक्ति ने बोला स्वामी जी वैसे अगर किसी का ब्लैक मनी हो क्या वो दान कर सकता है क्या? तो बने का यस ऑफ कोर्स. हैव यू सीन कृष्णा? कृष्णा इज ब्लैक. बलराम? बलराम इज व्हाइट. गिव योर ब्लैक मनी टू कृष्णा, गिव योर व्हाइट मनी टू बलराम, बट यू मस्ट गिव. देना जरूर चाहिए जी. यस, इसीलिए कृष्ण बलराम दे आर कंप्लीट कंप्लीट आचार्य. जो इस प्रकार से सेवा की भावना से संतृप्त है वो है दाऊ जी. और दाऊ जी आपको और भी बड़ी सुंदर सुंदर लीलाएं करते हैं, जैसे रुक्मी है उसे उसके दांत तोड़ दिए, जो जूत कीड़ा हुई इसमें थोड़ी चीटिंग वीटिंग की है, हमारा खींचा भूसा उसको थाड़ दांत वहां तोड़ दिए. सो दाऊ जी शोज हिज ब्यूटीफुल स्वीट पास टाइम्स एज वेल. वो हंस रहा था, हे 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 हे. जब भी पासा चलेगा कोई ना कोई चीटिंग करेगा, हे हे हे, ऐसे करता था वो. बस दाऊ जी ने कहा बहुत हो गया, दांत तोड़ दिए उसने. स्वीट पास टाइम बलराम जी. So we pray on this Balram Purnima, kal aane wali hai. We pray for his mercy, ki humko bal bhi dein, unka raman bhi dein. He may give us spiritual strength and spiritual bliss, taki hum bhakti mein aage badhte hain, humara hriday taiyar ho sake, that we welcome Krishna on Shri Krishna Janam. Hare Krishna. Kisi ko prashna hai? I request all the devotees to raise their hand so that we can ask them. सात्विक प्रभु जी आप बोलिए क्वेश्चन अपना. प्रभु जी लेकिन जो नर्चिंग ऑफ टार्ट है उसके अंदर तो बलराम भी आए नीचे. सुन बेटा, किसमें किसमें नहीं आए थे बेटा बलराम जी? नर्सिंग अवतार. हाँ नर्सिंग अवतार में. हाँ हाँ ऐसी हुआ क्या बेटा? जो नरसिंह अवतार में हुआ है ना तो वो अपने ऐश्वर्य रूप में आए थे, ठीक है. और उन्होंने कई सारे रस अभी प्रकट नहीं किए थे, तो जैसे वासल रस नहीं था. सो वासल रस का अनुभव हुआ जब उन्होंने बिठाया प्रहलाद, उन्होंने गोद में उनको चाट रहे थे, तो वासल रस का पता लगा उनको. उनको ओपन गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सर्जरी करनी है विदाउट ऑपरेशन थिएटर, विदाउट एनेस्थीसिया ऑफ हिरण्यकशिपु. तो बस इसीलिए आए थे. फिर रसों का आस्वादन करने के लिए फिर वो आते हैं. आपका नेटवर्क ठीक है? आपके नीचे सिग्नल जो है उसमें लाल लाल आ रहा है, येलो येलो आ रहा है, व्हाइट व्हाइट आ रहा है. अगर रेड सिग्नल होते हैं तो वीक होता है, येलो में स्ट्रगलिंग होता है, लाल में आई गोचे. आवाज तो आपकी ठीक आ रही है पर आपका स्क्रीन है वो स्टेबल है, मतलब नहीं आ रही, हरकत नहीं हो रही है कि आप जो बोल रहे हैं थोड़ा सा. यस, नित्यानंद एंड वृंदा माता जी प्लीज आस्क. प्रभु जी मेरा एक और क्वेश्चन था. सात्विक प्रभु विल गेट बैक टू यू, प्लीज जस्ट गिव अस अ मोमेंट, लेट अदर्स आस्क बेटा. Yes, Nityanand Prabhuji and Vrinda Mataji, please unmute yourself. Wait, just wait, Prabhuji. Abhi, Prabhuji will be joining again. और जिस जिसका भी क्वेश्चन है आप प्लीज सब हैंड रेस कर लीजिए. हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम, कोटि कोटि प्रणाम, आप आए, थैंक यू सो मच. माताजी प्रभु जी इज जॉइन. अभी पार्टिसिपेंट लिस्ट में तो नहीं दिख रहा.
हरे कृष्णा हरे कृष्णा अगेन। आवाज अभी पहले बेटर हुई पहले से? यस प्रभु जी, इट इज क्वाइट क्लियर नाउ। ओके ऑलराइट, अगला सवाल। हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। हां बेटा, ब्लेसिंग्स टू यू, बताओ बेटा। यस प्रभु जी, माय क्वेश्चन वाज दैट कि जैसे हमारा क्रोध और अहंकार होता है, उनकी इतनी स्पीड होती है कि जैसे हम उनको कंट्रोल करने की कोशिश करें तो उनका फ्लो इतना ज्यादा होता है कि हमारी कंट्रोल करने की सिचुएशन से वो क्रॉस कर जाते हैं। सिचुएशन में कैसे क्या करें? एक तो तुरंत रिएक्ट ना करें, सबसे पहला काम तो ये करें, डिले द एक्शन। अहंकार में और एंगर में हम जो तुरंत जो काम करते हैं वो लावा वाला होता है, अंदर लावा होता है ना, और लावा बोल रहा था मुझे बाहर आना, मुझे बाहर आना, और फिर जो मुंह से निकलता है मुंह से लावा ही निकलता है गुस्से में, तो राइट। तो इसलिए कम से कम एक जो तुरंत काम करें वो है डिले द एक्शन। सेकंड इज दैट ऑफ कोर्स स्टार्ट प्रेइंग, उसमें जहां प्रार्थना करनी चाहिए, यू कैन सिंग सम वैष्णव सॉन्ग, यू कैन सिंग हरे कृष्णा, यू कैन डू दैट। कहना मुझे गुस्सा करना है पर मैं गुस्सा करूंगा आफ्टर 30 seconds, मैं जीवन में गुस्सा करूंगा पर 30 seconds से बात करूंगा, और 30 seconds में जस्ट ऑफर प्रेयर्स, सिंग अ सॉन्ग और वैष्णवाचार्यस, दैट्स इट, एंड यू विल सी इट गेट्स डिफ्यूज्ड। आपका रिस्पॉन्स फार बेटर हो जाएगा जस्ट बिकॉज यू ऑफर प्रेयर टू कृष्णा, ऑफर प्रेयर्स टू होली नेम, दैट्स इट। अब जो तुरंत रिएक्ट करते हैं ना गड़बड़ी वहां होती है। जैसे क्रिकेट होता है ना, क्रिकेट के अंदर लोग क्या करते हैं, जैसे ही बॉलर अनाउंस करता है अपील की उसने आउट, तो फिर अंपायर क्या करता है, यार क्या बढ़िया अपील की, आउट दे ही देता है, इतनी बढ़िया अपील की बंदे ने, यार हमें आउट है, इतनी बढ़िया अपील करने वाले आउट है। ऐसा होता है नहीं ना, भले ही बॉलर बोले आउट लेकिन अंपायर क्या करता है, नॉट आउट, राइट। उसी तरह से हमारी इंद्रियां बोलेंगे, हमारा अहंकार बोलेगा गुस्सा कर ले, कुछ गंदी बात बोल दे, क्रोध कर दे, दिल दुखा दे किसी का, अपील कर दी उसने, एंड दैट टाइम इंस्टेड ऑफ रिएक्टिंग नहीं, नॉट आउट, दैट्स द वे टू डील विद ईगो, दैट्स द वे टू डील विद एंगर। ओके प्रभु जी, थैंक यू फॉर आंसरिंग। ओके बेटा, यस प्रिया चौहान माता जी, आप पूछिए। माता जी स्क्रीन नहीं नजर आ रही मुझे, आप बोलिए, आप बोलिए, आप बोलिए, आप दिख रहे हैं हमें, आप बोलिए। प्रभु जी हरे कृष्णा। हरे कृष्ण माता जी। प्रभु जी मैं आपके वीडियोस देख देख के ही मेरा जो कृष्ण की तरफ अट्रैक्शन हुआ, उसके बाद कौन मैंने ज्वाइन किया, बहुत अच्छा लगा। लेकिन प्रभु जी ऐसा क्यों होता है कि जब हम इस तरफ ध्यान लगाते हैं, जब आप शुरू करते हैं तो चैलेंजेस आने शुरू हो जाते हैं लाइफ में और सब रुक जाता है, फिर कंटिन्यू करते फिर चैलेंजेस आने लग जाते हैं, फिर सब रुक जाता है, चैलेंजेस ज्यादा आने लगता है, जाप में बहुत अच्छा लगता है, करते भी है लेकिन फिर रुक जाता है बीच बीच में। माता जी आप आपने हेडफोन्स लगाए हुए हैं क्या? हाँ जी, इसमें माउथपीस है? ये वाला माउथपीस अलग से तो नहीं है, ये इसमें माउथपीस है, माउथपीस आपके लिए माउथपीस है? नहीं है, नहीं है, हाँ नहीं है, तो इससे यानी कि इसमें जो आवाज आ रही है वो आपके मोबाइल फोन से आ रही है, इसमें मोबाइल फोन को अपने पास लेकर के आइए और उसमें बोलिए, क्योंकि जब तक माउथ पीस नहीं होता तब तक आवाज क्लियर नहीं आती। प्रभु जी मैं आपके वीडियोस देख देख कर ही मेरा कृष्ण के प्रति जो अट्रैक्शन था वो हुआ, और मैं कौन मैंने ज्वाइन किया मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन जैसे हम भक्ति शुरू करते हैं जाप करते हैं बहुत अच्छा लगता है, लेकिन फिर स्ट्रगल आने लगते हैं लाइफ में, माया ज्यादा परेशान करने लगती है और सब रुक जाता है कई बार बीच में, क्या करें इसके लिए? आपने कोई ऐसी मूवी देखी जिसमें से हीरो हीरोइन है लेकिन विलन ना हो, तो मूवी कितनी बोरिंग होगी। हम बने तुम बने एक दूसरे के लिए, बस दोनों ने गाना गाया, फिर उसने कहा आई लव यू, उसने बोला आई लव यू टू, फिर दोनों ने हार पहना ली दूसरे को, साथ फेरे ले लिए। ये मूवी कैसी, हिट मूवी है फ्लॉप मूवी है? फ्लॉप मूवी है, अरे क्या बेकार मूवी, कुछ था ही नहीं यार। हम बने तुम बने एक दूसरे के लिए गाना गाया उन्होंने, बस हो गया, दैट्स इट, शादी हो गई दोनों की, ये क्या बात हुई। तो हमारी भी जो लव स्टोरी है कृष्ण के साथ, इसमें विलेन है एक नहीं बहुत सारे हैं,
बहुत सारे, तो इससे जितना ज्यादा ऑब्स्टिकल्स होते हैं उतना ज्यादा लव स्टोरी में रोमांच आता है, क्योंकि हम उसे लड़ते हैं, प्रार्थनाएं करते हैं, गिड़गिड़ाते हैं, आत्मनिवेशन करते हैं, आत्मग्लानी भी करते हैं, सब तरह की चीजें आती है, सब सारा मसाला आता है उसके अंदर, सारे रस आते हैं उसके अंदर। तो इसीलिए अगर ऑब्स्टिकल्स आते हैं, ऑब्स्टिकल्स आपको मजबूत बनाते हैं, ऑब्स्टिकल्स आपको मजबूत बनाते हैं। ठीक है, आप ये तो मानेंगे चोरी छुपे भगवान की भक्ति करने का अपना एक आनंद है, घर वालों से चोरी छुपे जो है ना, सुबह आप चुच्चा उड़ जाओगे, आप ऊपर कंबल ओढ़ करके अंदर हरे कृष्णा कर रहे होगे, राइट, या फिर घर में बताओगे मैं तो बस मार्केट जा रही हूँ, मार्केट से थोड़ा कृष्ण बलराम जी के दर्शन कराओगे, और फिर जो है फोन में बोलोगे गेटिंग स्टक इन ट्रैफिक, मैं ट्रैफिक में फंस गई हूँ, और फिर बैठ के थोड़ी हरी कथा सुन लोगे, चोरी छुपे टाइम से घर पहुंच जाओगे, इसका एक अपना मजा है। तो इसीलिए जो ऑब्स्टिकल्स हैं ये हमको मजबूत बनाते हैं, ऑब्स्टिकल्स हमारी भक्ति को रोकने के लिए नहीं है, ऑब्स्टिकल्स हमारी भक्ति को और मजबूत बनाने के लिए। तो इसलिए उनको देख कर कभी निराश नहीं होना चाहिए, ये मान के चलिए ये ऑब्स्टिकल्स मेरे को भक्ति में और मजबूत बनाने के लिए। प्रभु जी कई बार घर के लोग ही बंधन डालते हैं दूसरे फैमिली मेंबर, वहां भी बंधन तो कहीं से आ सकता है, बंधन शरीर का हो सकता है, बंधन मन से हो सकता है, बंधन रिश्तेदारों का हो सकता है, कहीं से हो सकता है, बंधन का कोई वो थोड़ी रूल रेगुलेशन यहाँ से आ सकता है यहाँ से नहीं आ सकता, नहीं सर, बंधन तो कहीं से भी आ सकता है, राइट। लेकिन हमारे ऊपर तो भक्ति का रक्षा बंधन है ना, बस वो बंधा होगा तो आप सुरक्षित रहोगे। बिल्कुल बिल्कुल, मुझे ऐसा लग रहा है रक्षा बंधन, क्योंकि मेरा कोई भौतिक भाई है नहीं, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आपसे बात करके, मुझे ऐसा लग रहा है मेरे भाई से बात हो गई। हाँ मैं भाई हूँ, मुंबई का भाई हूँ मैं, भाई लोग। अच्छा कभी भी कल आप जाएंगे अपने घर अपनी सिस्टर के राखी बंधन, आप भी जाते हैं रक्षा बंधन के घर? हाँ बिल्कुल जाता हूँ, तो बगल तो पड़ोस में रहते हैं वो लोग, तो वॉकिंग डिस्टेंस है यहाँ से, जाता हूँ। द्वारका वाले स्टॉल में अगर आए तो हमें आप मिल सकते हैं वहाँ पे? द्वारका में कब आ रही हैं आप? कभी भी आऊंगी मैं, जब मेरा मन, क्योंकि वहाँ पे मेरी सिस्टर लॉ का घर है, तो उनके यहाँ से बैटरी रिक्शा जाता है जो द्वारका मंदिर के लिए, बस घर के बाहर निकला बैटरी रिक्शा आपको द्वारका। अगर किसी जूम क्लास में बिजी नहीं हुआ तो मिल लूंगा आपसे, ठीक है? हाँ जी मैं जरूर आऊंगी, क्योंकि मेरा बेटा स्केच आर्टिस्ट है और मुझे आपके स्केच बनवाना है। अच्छा। मेरा बेटा स्केच आर्टिस्ट है, ये बनाए हैं देखिए, कृष्णा का, मोदी जी का, तो हाय प्लीज, ये आपका बहुत बड़ा फैन है, उस दिन बाद आपकी वीडियो देखते थे। अरे हां मैं आपका फैन हो गया, इतनी सुंदर सुंदर स्केचेस बनाते हो आप, माय गॉड, आई एम योर फैन नाउ। एक सेकंड, कह रहे हैं आपका फैन हो गया हूं, आप इतने स्केचेस बनाते, और ये कभी भी आपका बनाएगा तो हम दोनों आएंगे वहां पर गिफ्ट करने, मेरी इच्छा है ये। ठीक है बना लो, थोड़ा भूत जैसा दिखूंगा, बट दैट्स ओके। नहीं नहीं आपके चेहरे पे आध्यात्मिक नूर है प्रभु जी। अच्छा okay, आपको नजर आता है, धन्यवाद, मुझे नजर आया नहीं आज तक। ये आपका बहुत बड़ा फैन है, रात आपके वीडियोस देखता है। थैंक यू माता जी, थैंक यू सो मच। नीति अरोरा माता जी प्लीज आस्क योर क्वेश्चन। आई कैन नॉट हियर यू माता जी, मैं बस भी है नहीं, मैं म्यूट पर सुन सकूं, आई एम एन ऑर्डिनरी पर्सन। हरे कृष्णा प्रभु जी, प्रणाम। प्रभु जी हरे कृष्णा मंत्र में वॉइस इज क्लियर ना प्रभु जी? क्रिस्टल क्लियर, क्रिस्टल क्लियर। प्रभु जी हरे कृष्णा महामंत्र में जब हम पढ़ते हैं हरे राम तो राम इज बलराम और कृष्णा हिमसेल्फ। वैसे राम का मतलब यहाँ पर बलराम भी है, राइट, लेकिन आइडियली वैसे बिकॉज वी आर राधा कृष्ण भक्त, सो हम जिस नाम पे मीनिंग मेडिटेट करते हैं वो है राधिका रमन राम। राधिका रमन राम, और वो राधिका रमन जी पता है कहाँ पर है? इस्कॉन पंजाबी वाले। तो जब आप बोले हरे राम हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, तो आप राधा राधिका रमन जी का चिंतन करो, आप यू विल गेट कृष्ण प्रेम। अगर कोई राम ये सोचता है सीतापति राम, सो वो साकेत धाम जाएगा, गोलोक नहीं जाएगा। इस समबड़ी सिंह हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, वहां हरे का मतलब बोलेगा सीता मैया, राम जी कौन है? सीतापति राम। सो दिस पर्सन विल गो टू साकेत, विल नॉट गो टू गोलोक वृंदावन। पर आप चाहते हैं गोलोक वृंदावन राधा कृष्ण की सेवा करनी है आपको, तो राधा राम मतलब राधिका रमन राम। इस कौन के अंदर 99% लोग राम का मतलब ले रहे हैं सीतापति राम, अयोध्यापति राम। सो इसलिए कई डिवोटीज साकेत धाम जाने वाले हैं, इस कौन से को मीनिंग पता ही नहीं है, तो इसे जा रहे हो। यस राधिका रमन राम।
यस प्रीति माता जी प्लीज आस्क योर क्वेश्चन. हरे कृष्णा प्रभु जी दंडवत प्रणाम. प्लीज एक्सेप्ट माई हम्बल ओबेसेंसेस. फर्स्टली प्रभु जी थैंक यू सो मच. बहुत अच्छी क्लास थी. बलराम जयंती से पहले इतना कुछ बलराम जी के बारे में जाना, उनके तत्व के बारे में जाना. प्रभु जी आपने बताया कि बलराम जी अनर्थस को रिमूव करते हैं, रिमूव दी अनर्थस. तो हमें कैसे बलराम जी को प्रे करना चाहिए, हमें क्या करना चाहिए कि हम बलराम जी को प्लीज कर सके ताकि वो हमारे अनर्थस को, यू नो, हमारे अनर्थस को निकाल सके. हमें कैसे सर्व करना चाहिए बलराम जी को, गुरु को, गुरु महाराज को, शिला प्रभुपाद को. हम बलराम जी की सेवा करते हैं, गुरु की सेवा करते हैं. हमने गुरु की इंस्ट्रक्शन का जब पालन कर रहे हैं उस वक्त हम बलराम जी की सेवा ही कर रहे हैं, क्योंकि बलराम जी जो है होते हैं एग्रीगेट गुरु तत्व, और इंडिविजुअल गुरु कैसे आए वो हमारे हमारे जीवन में आए हमारे गुरु के रूप में. तो इसीलिए जब गुरु के आगे पालन करने के लिए जब हम अपने आप को झंझोड़ते हैं, तपस्या करते हैं, हर वो चीज जो मुझे बहुत पसंद है लेकिन भक्ति के लिए प्रतिकूल है मैं उसको छोड़ता हूँ, और हर वो चीज जो जो भक्ति के लिए अनुकूल है लेकिन मुझे पसंद नहीं है लेकिन उसको अपनाता हूँ, तो ये मैं गुरु की सेवा में करता हूँ. When my senses that demand sense gratification and that to elicit sense gratification, at that time उन urges को जब मैं tolerate करता हूँ, so this is my expression of love for my गुरुदेव. तो इसीलिए ये सब कार्य करके हमने गुरु की सेवा करते हैं, और जब हमारे गुरु जब खुश होते हैं तो बलराम जी बहुत खुश हो जाते हैं, कहते हैं मेरे एक्सपेंशन की इतना अच्छी सेवा है, वेरी गुड, लाइक दैट. तो इस प्रकार से गुरु की इच्छा से या गुरु की पसंदा के लिए जब कार्य करेंगे तो इवन धाम भी प्रकट होगा हमको. एज आर पीपल हु गो टू वृंदावन धाम, चलो यहाँ हम वृंदावन चलेंगे जी, अब बहुत हो गया दिल्ली में, लेकिन गुरु ने अगर बोला हुआ है नहीं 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 आप ना यहाँ राधिकारमन टेम्पल में रहकर प्रीचिंग करो, प्रचार करो, नहीं गुरु महाराज जी हम तो देखिए वृंदावन जाएंगे, वहाँ ओमेक्स अपार्टमेंट लेंगे 3 BHK, वहाँ फ्लैट लेकर के वहाँ फ्लैट पड़े रहेंगे बस, दैट्स इट. और ऐसे लोग वहाँ फ्लैट ही पड़े रहते हैं, इनको वहाँ सिद्धि प्राप्त नहीं होगी. हमें सिद्धि प्राप्त होती है जहाँ बलराम जी के विस्तार हमारे गुरुदेव ने हमें प्रभु दत्तादेश दिया है. जैसे आप सबके लिए नंबर वन कृपा का स्थान रहता है क्या, नो डाउट वृंदावन मायापुर धाम तो है ही है, कृपा के स्थान है ही है, लेकिन सबसे ज्यादा कृपा मिलती है भक्त को उसके प्रभु दत्तादेश में, यानी कि गुरु के दिए हुए सेवा स्थान के अंदर नंबर वन कृपा होती है. इसलिए कभी भी खुन्नस मांगे छोड़ना नहीं चाहिए. जैसे मान लो कभी किसी ने बोल दिया, चल क्या समझते क्या अपना है प्रीति माते, क्या समझते हो अपने आप को है नाम, बड़ा प्रीति है, बड़ी प्रीति है तुम्हारे अंदर, ऐसे को बड़बड़ा दे कोई, और उसको हम सोचे अरे आपको लगता है कि ये इकलौता इस्कॉन का टेम्पल है क्या, अरे बधेरे पड़े हैं हम कहीं और चले जाएंगे, चलो जी हम इस्कॉन ईस्टर फिलहाल चलते हैं, चलो जी हम हमारा चलते हैं, चलो हम द्वारका चलते गुड़गांव चलते हैं, हाँ नहीं तो आए बड़े बदतमीज सेंगे ना हो तो, ऐसे बोल रहे थे मान लो हमने छोड़ दिया. सो कृपा तो हमको मिलेगी बाकी मंदिरों में, लेकिन सबसे ज्यादा कृपा हमको मिलती है हमारे प्रभु दत्तादेश के अंदर. तो जब हम गुरु की आज्ञा पालन करके सेवा में लगे रहते हैं तो प्रभु दत्तादेश में हमें बहुत कृपा मिलती है, और ऐसे हम जब वृंदावन में जाएंगे, मायापुर जाएंगे, वहां भी हमें बहुत कृपा मिलेगी, बिकॉज वी आर सर्विंग आवर गुरु महाराज हु इज एक्सपेंशन ऑफ बलराम जी. बलराम जी बिकम्स वेरी हैप्पी. तो धाम जो बलराम जी है वो अपनी कृपा देता है, चाहे मायापुर हो या वृंदावन हो, दैट्स बलराम जी. सो बलराम जी कृपा भर भर के देंगे, दैट्स बिकॉज वी आर प्लीजिंग आवर स्पिरिचुअल मास्टर. उसमें दीक्षा गुरु भी है, शिक्षा गुरु भी है. थैंक यू सो मच रब जी. जया माता जी प्लीज पूछिए. जया माता जी, निताई प्रभु अनम्यूट योरसेल्फ. हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम. प्रणाम माता जी. प्रभु जी हमारे बहुत भाग्य हुआ कि आपसे मिलना हुआ, आपका दर्शन मिला हमें. बहुत पावरफुल कि बलराम जी हमें इतना मौका दिया कि हम पांजाबी बाग से जुड़े और आपसे हमारे मिलन हो. ये मेरा बेटा है निताई प्रभु, आपसे कुछ पूछना चाहता है. प्रभु जी मैं बहुत बड़ा फैन हूँ प्रभु जी, मैं आपके हर वीडियो को देखता हूँ, एंड प्रभु जी इट्स लाइक अ ड्रीम, मैं आपको देख पा रहा हूँ प्रभु जी बेटा. बहुत ज्यादा तो प्रभु जी मेरे क्वेश्चन था कि आपने कहा था कि बलराम जी क्रोध का नाश करते हैं, तो ऐसा क्यों ही नहीं होता है कि क्रोध का मतलब पूरी दुनिया में अगर क्रोध अगर नहीं होता तो कितना अच्छा होता. लेकिन ऐसा नहीं है, अगर क्रोध अगर नहीं होता तो अच्छा होता बलराम जी एकदम, मतलब परमानेंटली अगर क्रोध को अगर खत्म कर देते तो अच्छा होता, पर ऐसा क्यों नहीं होता. अगर ऐसा होता कि ना क्रोध जैसी कोई चीज होती ही नहीं, ठीक है, तो ये भगवान की सृष्टि में अपूर्णता होती, इट वुड हैव बीन इनकम्प्लीटनेस, यानी भगवान की सृष्टि में अपूर्णता. कि अरे यहाँ अंधकार तो है ही नहीं, सृष्टि में अंधकार है नहीं, सब रोशनी रोशनी है, तो इसलिए अंधकार को बनाना ये भगवान की पूर्णता है.
ये कंप्लीटनेस है भगवान की। लेकिन हम अब लाइट को चुनते हैं या डार्कनेस को चुनते हैं, प्रकाश को चुनते हैं या अंधकार को चुनते हैं, भक्ति को चुनते हैं या स्वार्थ को चुनते हैं, सेवा को चुनते हैं या अहंकार को चुनते हैं, ये चॉइस हमारी है। लेकिन भगवान की सृष्टि की पूर्णता है कि उसमें डार्कनेस भी है, उसमें क्रोध भी आता है, काम वासनाएं भी आती है, ईर्ष्या भी आता है, द्वेष भी आता है, ये काली सृष्टि है। लेकिन काली सृष्टि होना ये भगवान की पूर्णता है। अगर भगवान काली सृष्टि नहीं बनाते, सिर्फ गुडी गुडी वाली चीज बनाते, तो भगवान में इतना पूर्णता थी, भगवान आपके में वो पायरेटेड माल तो है नहीं। सो मटेरियल वर्ल्ड क्या है, ये पायरेटेड माल है। सो पायरेटेड कॉपी बनाना, ये भगवान की पूर्णता है वास्तव में। लेकिन हमको पायरेटेड चीज नहीं चुननी चाहिए, हमको असली माल चुनना चाहिए। ठीक है बेटा, थैंक यू प्रभु जी। वंदना माता जी पूछिए प्लीज। वंदना गुप्ता माता जी, हरे कृष्णा माता जी। यस माता जी, अनम्यूट कर लिया मैंने, थैंक यू। हाँ प्रभु जी, थैंक यू सो मच। आज बहुत अच्छा लग रहा है आपका दर्शन करके। हम सब आपको अपना आइडियल मानते हैं और आपसे सीखते हैं बहुत कुछ। आज भी कथा में बहुत कुछ सीखने को मिला, स्पेशली जो आपने पांच रसों में बलराम जी का बताया, वो हम जानते भी थे, लेकिन जैसे आपने दास रस का बताया, पहले हम ये सोचते थे कि जैसे एक बहुत फेमस पिक्चर है कि भगवान कृष्ण जो है पेड़ के सहारे बैठे हुए हैं और बलराम जी उनके चरण दबा रहे हैं, तो वो दास रस हो गया। लेकिन आपने बताया कि दो गुरु होते हैं, एग्रीगेट गुरु और इंडिविजुअल गुरु, और वो गुरु की जो भावना होती है कि मैं सबका दास हूँ, वो दास रस से आपने रिलेट करके बताया, वो एक नई चीज मुझे पता चली, थैंक यू सो मच। मेरा प्रश्न थोड़ा आज के टॉपिक से अलग है। जैसे कि हमें बताया गया, खासकर इस्कॉन में आके हमें ये बताया जाता है या पता चला है कि हम जो हैं ओरिजिनली गोलोक वृंदावन से बिलोंग करते हैं, और अपनी अल्प स्वतंत्रता को हमने मिसयूज करके ये इच्छा जाहिर की कि हम कृष्ण के बिना एंजॉय करना चाहते हैं, इसलिए हम पृथ्वी लोक पे भेज दिए गए। तो मेरा प्रश्न यह है प्रभु जी कि हमारा ये कहा जाता है कि जीवेर स्वरूप होए नित्यर कृष्ण दास, तो हम जब कृष्ण के दास हैं, हमारा ओरिजिनल स्वरूप है, और गोलोक में माया तो होगी नहीं, तो हमने ये अल्प ये भगवान से अलग होके एंजॉय करने की इच्छा कैसे की? और दूसरी बात, गीता में भी कहा गया है कि यद गत्वा न निवर्तन्ते तद्धाम मा परवम मना ममा, तो यानी हम ओरिजिनली वहीं पर थे, तो वहां जाके हम कभी वापस नहीं आएंगे, ये गीता में भगवान ने कहा है, पर वी वर ऑलरेडी देयर इन द फर्स्ट प्लेस, तो हमने ये कैसे वहां से यहाँ आ गए? ये क्वेश्चन मेरा काफी दिनों से मन में था, तो आज मैंने सोचा अच्छी अपॉर्चुनिटी आपसे पूछूं। धन्यवाद प्रभु जी। तो माता जी, वैसे एक कंट्रोवर्शियल वाला सवाल है, और इसमें दो तरह के मत हैं कि हम वाकई भगवान के धाम से गिरे हैं, भगवान श्री कृष्ण लीलाओं में थे, राधा कृष्ण लीलाओं में थे, तो हमने बोला कृष्णा मैं जा रहा हूँ बस, मुझे भोग करना है, फिर हमने वहां छलांग लगा दी, फिर हम मटेरियल वर्ल्ड में आ गए। तो कुछ लोग ये ऐसा मानते हैं, ठीक है जी। जो श्री जीव गोस्वामी और श्री भक्तिवन ठाकुर जी बता रहे हैं शास्त्रों के अंदर, और बड़े स्पष्ट रूप से बता रहे हैं, वो ये बता रहे हैं कि ना, हम लोग भगवान श्री कृष्ण के गोलोक वृंदावन से नहीं आए, हम लोग वैकुंठ से आते हैं, और एक महाविष्णु का वैकुंठ है जहाँ पर तटस्थ शक्ति विराजती है। तो तटस्थ शक्ति जो जीव है वहां पर चूज करते हैं कि मुझे मटीरियल वर्ल्ड आना है या स्पिरिचुअल वर्ल्ड जाना है। सो देयर वी मेक अ चॉइस। तो इसीलिए वहां पर अभी ईर्ष्या द्वेष वगैरह तो अभी नहीं होता ना, प्रकृति तीन गुण है वहां पर, बट इट इज शियर चॉइस, प्योरली चॉइस कि भगवान की सेवा या खुद की सेवा। तो जो भगवान की सेवा मांग लेते हैं वो धाम चले जाते हैं, और जो खुद की सेवा मांग लेते हैं दे कम टू द मटेरियल वर्ल्ड। मटेरियल में आके ऐसा भी नहीं सीधे सीधे सुअर कुत्ता बिल्ली बन गए, वो नहीं, ऐसा नहीं, हमको मनुष्य जीवन होता है। इवन ऑन द हायर प्लैनेट्स लाइक से महारलोक, सत्यलोक, ये अच्छे प्लैनेट्स में हमको मनुष्य जीवन होता है, ताकि भक्ति करके वहां से यू टर्न मार के चले जाए। लेकिन वहां भी अगर उन्होंने भोगी किए अगर, तो फिर उसके बाद फिर नीचे आना शुरू होता है हमारा, एंड देन वी कम टू दिस मटेरियल वर्ल्ड प्रॉपरली, कॉम्प्लेक्स मैट्रिक्स ऑफ कर्मा लाइक दैट। तो इसलिए हम भगवान के धाम में उनकी लीलाओं में नहीं थे, ऐसा नहीं था हम राधा कृष्ण साथ थे, फिर मैंने बोला राधा रानी में जा रहा हूँ, मेरा तो मन कर रहा है, मेरी भी कोई गोपी होती, मेरी कोई गोपी है नहीं, सारी तो कृष्ण ले जाता है, मैं जा रहा हूँ, भगवान ने जा फिर तो जा पूछ जा फिर, और फिर वहां से हमें छलांग लगा दी गोलोक वृंदावन से। जिस तरह से दुनिया में किसी को होश नहीं है कि गोलोक वृंदावन है, इस तरह से गोलोक वृंदावन में किसी को होश नहीं कि मटेरियल वर्ल्ड भी है। ऐसा अगर आप मार्केट में जाए ना, पंजाबी बाग में मार्केट में जाए, वहां मॉल में, जैसे सर आप गोलोक वृंदावन जाना चाहें, एक्सक्यूज मी आर यू ओके, व्हाट इज दिस गोलोक वृंदावन, व्हाट इज दिस, यहाँ किसी को होश नहीं है गोलोक वृंदावन का। इस तरह गोलोक में किसी को होश नहीं है कि मटेरियल वर्ल्ड भी है, कनॉट प्लेस है, पंजाबी बाग है, किसी को होश नहीं है। तो जिसको इस बात को होश नहीं, तो वहां से कूदेगा कैसे वाला वो? देयर इज नो क्वेश्चन ऑफ मटेरियल डिजायर इन द स्पिरिचुअल वर्ल्ड। प्रभुपाद जी ऐसा बोला करते थे कभी कभी, वी आर टू गो बैक होम, बैक टू गॉड हेड।
टू कीप होल थिंग वेरी सिंपल. देखो इस सबको चीज को समझाने में ना महाविष्णु उनका लोक है तटस्थ शक्ति दिस अब ये इट्स लॉन्ग एक्सप्लेनेशन. ही केप्ट इट सिंपल. वी बिलोंग टू कृष्णा वी हैव टू गो बैक टू कृष्णा सिंपल. शायद हरे कृष्णा आप जाओगे वापस नहीं आओगे. तो प्रचार की सिंप्लिसिटी को रखने के लिए प्रभुपाद जी ने इस पे बताया कि वी हैव टू गो बैक होम बैक टू गॉडहेड. तो ये प्रचार के लिए बताया था बेसिकली और कुछ नहीं. तो इसलिए अदरवाइज गोलोक वृंदावन से कोई नहीं आता वहां से तो वापस आता नहीं कोई. नोबडी कम्स बैक. तो इसीलिए वहां से वहां वी आर कंप्लीटली अब्सॉर्ब इन कृष्णा कृष्ण कॉन्शियसनेस. इसलिए वहां जाने के बाद वापसी नहीं होती. थैंक यू प्रभु जी. हरे कृष्ण. Thank you, Prabhuji. Can we take more questions, Prabhuji? हाँ, sure, Mataji. Yes, Arun Prabhuji, आप unmute कर सकते हैं अपने आप को. Arun Prabhuji, otherwise Radhika Mataji. Radhika, बेटा. Hello. Alpha Charlie. Hello. Prabhuji, we can hear you. Arun Prabhuji, we can hear you. Okay. Thanks. Thank you, Amogila Prabhuji. मैंने आपका बहुत सारा videos देखा है. And बहुत inspiration मिलती है मुझे आपके talk से. मेरा question क्या था कि भगवत गीता पे, I mean भगवत गीता में हर जगह कृष्णा और अर्जुन की बात होती है, कहीं बलराम की बात क्यों नहीं होती? कहाँ पर? भगवत गीता के अंदर. भगवत गीता में बलराम जी जा चुके हैं तीर्थ यात्रा करने, उनकी चर्चा इसलिए नहीं आती. Okay. और वहां पर अभी इंस्पायर करना है अर्जुन को लड़ने के लिए. अब वहां पर भागवतम सुनाने शुरू करेंगे तो फिर तो लड़ाई कैसे होगी. तो 45 मिनट्स के अंदर तुरंत डाउनलोड देना अभी. तो इसलिए उन्होंने जो टू द पॉइंट बात करके भगवान ने बात पूरी कर दी 45 मिनट्स के अंदर. ओके, बट एंटायर लाइफ जब भी वो बलराम भगवान कृष्ण के साथ थे तो वॉर में उनको ऐसा अकेला क्यों जाने दिया? मतलब वो साथ में क्यों नहीं थे? बिकॉज एवरी टाइम वो साथ में रहते थे, साथ में खेलते थे, सब कुछ साथ में होता था. तो वॉर के टाइम में वाय बताया ना कि अगर वो इस साइड होते फिर तो क्या है वॉर 18 दिन भी नहीं चलनी थी. मतलब बलराम जी अगर पांडवों की साइड से लड़े इन वन डे कौरवास आर फिनिश्ड, व्हाट एडवेंचर. आप कौरवों को ज्वाइन नहीं करेंगे? बिकॉज़ कहते हैं मैं तो सपोर्ट कर लेता हूँ यार, वैसे नहीं तुम्हारी साइड से लड़ूंगा. मैं तुम्हारी साइड से लड़ूंगा तो सब मर लोगे, सिर्फ कृष्ण बचेंगे बस. तो वो काम ही नहीं होना है. क्या कहते हैं तीर्थ स्थल पे आता जा रहे हैं हम तो, आई एम गोइंग ऑन तीर्थ यात्रा जी, आप लोग लड़ो पड़ो लाइक दैट. एंड दैट्स व्हाई ही क्विट. क्योंकि किसी भी साइड जाएंगे ना दूसरी पार्टी तो गई खत्म. बलराम जी से कौन क्या आगे कौन टिकने वाला है? Who can stand before बलराम? He's like कृष्णा, he's as powerful as कृष्णा. Okay. Almost. कृष्णा is of course more powerful than बलराम जी, but he's almost as powerful as कृष्णा. एक ही दिन में खत्म है सारे मैच, कोई भी साइड ले कहते हम तीर्थ यात्रा जा रहे हैं. तो 18 दिन चलाओ कम से कम, तो चले तुम लोगों का. कृष्णा सारथी बन जाएंगे, वो तो अपना काम चला लेंगे. मैं किसका सारथी बनूंगा, अपन चले. तो इसलिए बलराम जी गए. ओके. प्रभु जी वन मोर क्वेश्चन, ये मेरा आउट ऑफ द बॉक्स क्वेश्चन है. जैसे भगवान कृष्णा ने बोला अगर कुछ प्रॉब्लम होगा तो मैं बार बार अवतार लूंगा. तो जैसे जो अभी करंट सिचुएशन चल रहा है वो तालिबान का इशू, तालिबान एंड अफगानिस्तान का, वहां पे भगवान कुछ क्यों नहीं करते? लाइक व्हाई इज नॉट डूइंग एनीथिंग फॉर देम? देखिए होता क्या ना, कुछ लोगों ने कर्मों के फल भोगने पड़ते हैं. जो लोग स्त्रियों के प्रति हिंसा करते हैं, गाय का मांस खाते हैं, दे हैव टू फेस अ कार्मिक रिएक्शन. तो हम कहें कृष्ण क्यों नहीं करते? Well, इनसे ही पूछना चाहिए इन लोगों ने क्या क्या काम किया है, थोड़ी वो भी हमें देखना चाहिए. तो इसीलिए हमें कर्मों के फल तो भोगने पड़ेंगे. तो इसे तालिबान में हो रहा है. ऑफकोर्स समबडी टोल्ड मी कि ना जो गांधारी थी शी कर्ज शकुनी मामा कि शकुनी तुम्हारी वजह से जो है मेरे 100 पुत्र मारे गए क्योंकि तुम उनको भड़काया करते थे. सो हे कंधार नरेश, तुम और तुम्हारी आने वाले पुश्तों में कभी भी सुख शांति नहीं रहेगी. सो गांधारी कर्ज कंधार नरेश. कंधार कौन सी जगह है? अफगानिस्तान. So they are receiving the curse from Gandhari. Or of course they are into meat eating. Oh, cow meat eating. Oh, that's just way too much. So this is. And also, they also do the farming. Where is the most farming? In Afghanistan. In the world, the most farming is done. So now, if you sell farming in the whole world, you will do bad karma. So what do you do? But of course, we pray to Lord Krishna that they get peace and they can be stable in bhakti. That we can pray, no doubt. Okay, cool. Thank you, Mogulya Prabhuji. Thank you, Hare Krishna. Thank you, Prabhuji. Sakshi Mataji. Sakshi Mataji, you can unmute. Krishna, Sakshi Mataji, you are really most active. Kal yesterday, North Carolina ki jo class thi, aap sabhi thi. Aur aaj bhi hai, you are... Actually, I got a link, that's why.
यू आर सो सीरियस अबाउट श्रवण, माय गॉड, हैट्स ऑफ टू यू. आप मंगल आरती भी आते हो, आप श्रवण भी करते हो, अपनी मतलब कृष्णा इस बात के साक्षी हैं कि आप भक्ति में बहुत गंभीर हैं. Prabhuji, my question is, why Sudarshan Chakra is on left of Jagannath? You gave a reason for this, but I forgot. So that is a question. On the left side of Jagannath Ji. अब एक्चुअली क्या राइट साइड में गया तो बलराम जी की तरफ हो जाएगा. तो अगर मतलब अरेंजमेंट पॉइंट ऑफ देखा जाए तो लेफ्ट साइड में खड़े होते हैं, बिकॉज जगन्नाथ जी होंगे बगल में, सुभद्रा जी हैं, फिर बलराम जी हैं. बलराम जी तो निवास रखेंगे नहीं, सुभद्रा और बीच में आने नहीं देंगे, तो इसलिए लेफ्ट साइड में प्रैक्टिकल है. बाकी इसके अलावा और कोई एसोटेरिक रीजन है वो मुझे बताने को, कथा वाला रीजन हो कि जो मुझे याद है, जो कि जब सुदर्शन चक्र ने जब हनुमान जी को रोका था और हनुमान जी ने उनको दांतों के बीच में रख लिया था कि भाई ये बीच में आ रहे थे भाई साहब मेरे को रोकने के लिए, तो फिर उसका सुदर्शन जो थे उन्होंने कहा, अरे प्रभु मेरा तो ये हाल हो गया, आड़ा टेढ़ा हो गया मैं, क्षमा चाहता हूँ, मुझे पता नहीं था हनुमान जी इतने बड़े भक्त हैं. तो फिर उस वक्त फिर भगवान जगन्नाथ जी ने कहा था कि आप भले ही ऐसे ऐसे हो गए, पर ऐसा नहीं आपका ये जो रूप मिला है आपको ये निरर्थक है, नहीं, आप जैसे बना दिए गए हो क्योंकि आपको दांतों के बीच में रख लिया था हनुमान जी ने, पर मैं आप मेरे हमेशा लेफ्ट साइड में उपस्थित रहोगे, मेरे जो जगन्नाथ जी के रूप है उसमें लेफ्ट साइड में उपस्थित रहोगे. तो इसलिए उनको लेफ्ट साइड में उनको, तो बस उन्होंने इस तरह से बोला था जगन्नाथ जी ने, यू विल बी देयर इन द फॉर्म ऑफ अ स्टिक, जो कि अभी आपका हाल हो रखा है ना, इन दिस वेरी फॉर्म, ये चवाई हुई आपकी फॉर्म है, उस तरह से इन द फॉर्म ऑफ अ स्टिक यू विल बी देयर स्टैंडिंग नेक्स्ट टू मी ऑन माय लेफ्ट साइड. तो जगन्नाथ जी ने ऐसा बोला था, तो इसीलिए ही वाज देयर ऑन लेफ्ट साइड. पिता माता जी, प्लीज आस्क योर क्वेश्चन. श्वेता माता जी, हरे कृष्णा, दंडवत प्रणाम प्रभु जी. आई एम ऑडिबल प्रभु जी? रियली? ओके. सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू थैंक द टीम दैट दे ब्रॉट यू इन द सेशन, एंड जस्ट नॉट हियरिंग यू आई एम एबल टू इंटरैक्ट विद यू एज वेल, सो इट्स अ ब्लेसिंग. So, Prabhuji, this question has been asked by several people from you. Like, one little child has also asked that why we are not able to control our anger and other things, aspects. And, you know, the first one would be the family who will point out on those things. Yeah. So, they always, you know, challenge and degrade us sometimes that, see, you yourself is not changing and then you are doing the chanting, what is the worth doing that? Yes. So I mean, like, despite of the fact that we are doing chanting from years now, maybe 3 to 4 years rigorously, but why we are not able to dilute this from our, you know, lives, and why we are not able to make it out from our lives? Yeah. बाइक चला रहे थे ना, रेड लाइट पे ना थोड़ा सा जो लाइन थी क्रॉस हो गई, थोड़ी बाइक आगे निकल गई, तो पुलिस वाला आ गया, अरे यू हरे कृष्ण वाला नहीं. और फिर पुलिस वाला ऐसे बात कर रहा है, ये भी उतर गया, ये भी ऐसे बात कर रहे हैं, तू पुलिस वाला दिस एंड दैट, ऐसे बात कर रहे हैं. पुलिस वाले ने कहा, जस्ट सी योर बॉडी लैंग्वेज, द काइंड ऑफ द वे यू आर इंटरैक्टिंग, द वे यू आर टॉकिंग, व्हाट हैव यू लर्न फ्रॉम योर गुरु, व्हाट हैव यू लर्न टू स्पीक लाइक दिस, इज दिस अ वे टू टॉक. तो ये जो डिवोटी उन्होंने कहा, इफ यू वुड हैव मेट मी 6 months बैक, फर्स्ट आई वुड हैव बीटन यू एंड देन वुड हैव टॉक्ड टू यू, बट करंटली आई एम नॉट बीटिंग यू एंड टॉकिंग लाइक दिस टू यू, इट्स अ ब्लेसिंग ऑफ माय गुरु, दैट्स व्हाई आई हैव ट्रांसफॉर्म्ड दिस मच, इफ आई मीट यू आफ्टर 6 months आई विल नॉट इवन डू दिस, सो आई एम इम्प्रूविंग. तो हमारे साथ ये हम इससे ज्यादा वाहियात होते हैं असल में. अभी हम कभी कभी गुस्सा कर रहे थे, पहले तो हम हमेशा गुस्सा कर सकते, सो वी आर चेंजिंग. वो चेंज है वो स्लो हो सकता है, नो डाउट, ग्रेजुअल हो सकता है, नो डाउट, लेकिन सब्सटेंशियल है, वो चेंज आता है. तो इसीलिए ऑफ कोर्स घर में वातावरण को देखते हुए वी शुड आल्सो बी वेरी कॉन्शियस कि हमारे बिहेवियर से लोगों को नेगेटिव इंस्पिरेशन ना मिले भक्ति के लिए, पॉजिटिव इंस्पिरेशन मिले. तो इसलिए वी शुड बी वेरी कॉन्शियस, स्पेशली डिवोटीज जो शहरों में रह रहे हैं, एकांत में नहीं रहते पर शहरों में रह रहे हैं, उनका व्यवहार बड़ा जरूरी है, क्योंकि लोग हमारे व्यवहार से इंप्रेस होते हैं. अब देखो जैसे जो कृष्ण जो इस्कॉन पंजाबी आ गए, नो डाउट रुक्मणी कृष्ण प्रभु जी के लेक्चर्स आर ऑसम, पर इसके अलावा जो उनकी डीलिंग्स हैं, जो उनकी पवित्रता है उनकी डीलिंग्स के अंदर, दैट इज इंस्पिरेशन फॉर एवरीवन कि प्रभु जी बहुत प्योर है, उन्होंने कोई हिपोक्रेसी नहीं है, कोई उन्हें कोई डुअलिटी नहीं होती अंदर. तो इसीलिए भक्तों का व्यवहार इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सो घर में भी रह करके आपको चाहिए कि आप व्यवहार बड़ा आदर्श रखें, ठीक है जी? थैंक यू सो मच प्रभु जी.
All right, dudes, now I have to go because ek meri meeting hai 1:30 pe. So I will take you leave now. So thank you, Nishtha Bhakti Mataji. Thank you, Prabhuji. You didn't give me chance to glorify you, but I would like to say a small prayer for you. Oh, hey, Vaishnav Thakur, Dasi Karuna Kari, Krishna Se Tomar, Krishna Dite Paro, Tomar Shakti Ache, Ami To Kangal, Krishna, Krishna Bali Dhai Tav Pache Pache, Ekaki Amar Nahi Pai Bal Harinam Sankirtan Tumhi Kripa Kari, Shraddha Bindu Diya Deha Krishna Nam Dhane, Chaya Vegdami Chaya Doshodi Chaya Gundasi, Pancha Kalpatrubhya Cha Kripa Sindhu Eva Cha, पतिता नाम पावनेभ्यो वैष्णवभ्यो नमो नमः अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय तमोक लीला प्रभु की जय हार्टियस्ट थैंक यू प्रभु जी थैंक यू सो मच फॉर कमिंग हरे कृष्ण प्रभु जी दंडवत प्रणाम हरे भक्तों को बहुत बहुत धन्यवाद हरे कृष्ण श्रील प्रभुपाद की जय बलराम जयंती महामहोत्सव की जय आएंगे बेटा प्रभु जी आएंगे दोबारा आएंगे बेटा हरे कृष्ण हरे कृष्ण थैंक यू सो मच प्रभु थैंक यू हरे कृष्ण हरे कृष्ण थैंक यू सभी मेंबर्स को बहुत बहुत थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग टुडे आवर सेशन थैंक यू टू ईच एंड एवरी मेंबर वी आर वेरी ग्लैड टू सर्व यू और हम लोग हर सैटरडे संडे क्लासेस करते हैं श्रीमद भागवतम बदलाव ग्रुप में उसमें हम लोग पास टाइम्स लेते हैं फ्रॉम श्रीमद् भागवतम ऑन सैटरडे एट 12 PM ऑन जूम और संडे को उसकी एप्लीकेशंस कराते हैं एंड वी डू ऑनलाइन परिक्रमा एज वेल एज वी हैव डन 84 कोर्स ब्रज मंडल परिक्रमा देन वी हैव डन नवद्वीप मंडल श्री क्षेत्र एंड वी प्लान टू डू अयोध्या एंड द्वारका एज वेल So anyone of you want to join our group, most welcome every Saturday and Sunday, 12 PM. So we change link every week. If you want to join the group, you can send us your number also, or you can text right away. Thank you so much. Hare Krishna Mataji, online do questions aaye the, so I would like to ask with your permission. Prabhuji to chale gaye na beta. Aap se hi ho gaye. First of all, ki kal Balram Jayanti, it is a very auspicious day for all of us. तो हम क्या कौन से डिशेज ऑफर कर सकते हैं एंड सेकंड हमारे जो बलराम जी हैं कि उनके कितने इंकार्नेशंस थे तो पहला तो बेटा बलराम जी को यू ऑफर एनीथिंग विद ग्रेट लव एंड डिवोशन ही विल एक्सेप्ट लेकिन उनके कुछ फेवरेट फूड्स हैं विच आर हनी बेस्ड स्वीट्स तो हम लोग कृष्णा क्यूजीन चैनल पे यूट्यूब में आप देख सकते हो हनी बेस्ड डिशेज हैं बहुत सारे रेसिपीज हैं जैसे मालपुआ है हनी बेस्ड और बहुत सारी स्वीट डिशेस बनती हैं आप वो बना सकते हो हनी चिली पोटैटो है और भी बहुत सारी चीजें हैं हनी बेस्ड आप वो सब बना सकते हो और स्पेशली स्वीट्स बनती हैं बहुत सारी हनी बेस्ड वो बना सकते हो और इसके अलावा क्योंकि कृष्णा का फर्स्ट इनकार्नेशन है फर्स्ट एक्सपेंशन है बलराम जी और उनसे उनके अंदर से बाकी सारे इनकार्नेशन आते हैं तो कृष्णा के अनलिमिटेड वो हैं इनकार्नेशन एक्सपेंशन तो इसलिए बलराम जी के भी अनलिमिटेड हैं बट कृष्णा इज द फाउंटेन हेड ऑफ ऑल द एक्सपेंशन ऑल द इनकार्नेशन जैसे अगर आप एक मेन कैंडल होती है उससे आप अपने दिवाली पे पूरे घर की कैंडल्स जलाते हो तो मेन कैंडल तो एक ही रहेगी बाकी सब जो है उसके आगे आगे और एक्सपेंशन हो गई ठीक है तो दे आर अनलिमिटेड कोई भी काउंट नहीं कर सकता क्योंकि कृष्ण जो हैं इतने अनलिमिटेड हैं तो उनको कर ही नहीं सकते कोई काउंट ठीक है ओके ठीक है माता जी थैंक यू सो आई डोंट हैव द पोटेंसी प्रभु जी योग्यता विचारे किछु नहीं पाए तो मार करुणा सार तो मैं इसलिए सबसे क्षमा मांगती हूँ आई एम नॉट केपेबल एज प्रभु जी पर दासो अस्मी एज योर इटर्नल सर्वेंट आई वुड लाइक अगर आप पूछना चाहते हैं तो मोस्ट वेलकम और गीता मोहिनी माता जी इज मोर केपेबल ऑफ आंसरिंग क्वेश्चंस तो आप उनसे ही पूछ सकते हैं यस प्रियंका माता जी प्रियंका सात्विक यू वांटेड टू आस्क क्वेश्चन हरे कृष्णा माता जी यस बेटा बोलो
माता जी, मेरा क्वेश्चन ये था कि जैसे कि भगवत गीता में लिखा है कि अच्छाई भी कृष्ण है और बुराई भी कृष्ण है, तो जो ये एक क्वेश्चन पूछा अभी था हमारे किसी डिवोटी ने कि जो ये हो रहा है सब कुछ काबुल और अफगानिस्तान में, उन छोटे छोटे बच्चों का क्या ऐसा बुरा कर्म है पुराने उससे पिछले उस, एक अभी एक वीडियो था उसमें 2 महीने का 3 महीने का बच्चा था जिसे ऐसे इधर उधर फेंका जा रहा था, मतलब उनका क्या ऐसा कर्म है जिसकी भुगत रहे हैं वो बेटा। हम लोग क्या कर्म लिखवा कर आए हैं कि हम लोगों को वहां इतनी बुराई में रहना पड़ रहा है? अगर कृष्ण अच्छाई भी है और बुराई भी है तो हमें एक मतलब हम उस लेवल तक आकर डिसाइड ही नहीं कर पाते कि अच्छाई क्या है बुराई क्या है। देखो कर्म फल की जो वो है इंटरकेसीज है दैट इज वेरी वेरी डीप। अब कृष्णा ने जब हमारे लिए जब हमें न्यू बॉडी मिलती है तो वो हमारे पुराने लाइफ के मेमोरीज को इरेज कर देते हैं, वी बिकम अ ब्लैंक चिप। ठीक है, तो अब क्या है कि हमने पुराने कर्म तो देखे नहीं है पर उसके रिएक्शन से हमें पता लग जाता है कि हमने कैसे कर्म किए हैं। फॉर एग्जाम्पल, कोई सपोजिंगली आपके आप जॉब करते हो ऑफिस में और कोई आपके साथ पर्टिकुलरली बहुत ही ज्यादा मिसबिहेव कर रहा है, then you can come to know automatically, you can pray to Lord Krishna ke obviously I have hurt him in my previous lives in any way with mind, body or words, aur maine inko bahut hurt kiya hai, nuksan kiya hai, isiliye ye reaction mujhe is baar ye as an agent of Krishna dene aaye hain। to aise hi hum log we are nobody to judge kisne kya kiya hai, jo kiska ye law of nature jo hai Prabhupad ki book bhi hai, आप इसको आई विल सेंड यू द बुक कवर, यू प्लीज बाय दैट बुक, इट इज अ स्मॉल बुक एंड यू कैन रीड इट वेरी थॉरली, तो आपके सारे क्वेश्चंस विल बी आंसर्ड बाय प्रभुपाद हिमसेल्फ, क्योंकि प्रभुपाद का और प्रभुपाद की बुक्स का देर इज नो डिफरेंस, एसोसिएट विद प्रभुपाद डायरेक्टली, बुक्स आर द बेसिस, तो उससे आपको बहुत क्लियर हो जाएगा कि कैसे हम लोग कर्म फल में ये जो है हमें रिएक्शन सफर करने ही पड़ते हैं। देर इज नो एक्सक्यूज, ये भगवान के लॉज ऑफ नेचर हैं। भगवान यहाँ पर यही दिखाते हैं, इवन एज राम और एज कृष्ण जब खुद भी लेते हैं कि मनुष्य रूप में आते हैं तो भगवान क्लियरली इज शोइंग कि मुझे भी रिएक्शन सफर करने पड़ते हैं, तो इसीलिए नोबडी इज कैन एस्केप ऑफ दिस कर्म फल, तो इसीलिए जो बच्चे भी हैं वो सफर कर रहे हैं वहां पे तो ऑब्वियसली उनका कर्म फल है और अभी हमें दिख नहीं सकता बिकॉज वी कैन नॉट गो बैक एंड सी अवर पास्ट वीडियोस, जैसे आजकल हम देख सकते हैं यूट्यूब पर ऑब्वियसली कृष्णा जो है भगवद गीता में भी कहते हैं सर्वोहम के ना मैं द्वेषवस्ति ना प्रिया, के आई एम इक्वल टू ऑल, समोहम सर्वभूतेषु ना मैं द्वेषो अस्ति ना प्रिया, कि आई एम इक्वल टू ऑल, आई एम नॉट अनजस्ट और क्रूअल टू एनीबॉडी और वेरी डियर टू एनीबॉडी, बट दोज हु आर माय डिवोटी आर वेरी वेरी डियर टू मी। ठीक है, माता जी देखिए डिवोटीज बनने का प्रयास करते हैं अभी बहुत इशू हो रहा है। अच्छा, आई यू कैन गेट बैक टू मी ऑन फोन because it is time to close the meeting also, I would ask others to ask question and then we will close the meeting. Priya Mataji has a question, I would like to ask her to unmute. Priya Mataji ko chance mil gaya tha वैसे? नहीं, मुझे Mataji आपसे पूछना है। अच्छा अच्छा, पूछे Mataji, पूछे। Mataji कुछ परेशानी है, इसलिए मैं काफी टाइम से क्लास ज्वाइन नहीं कर पा रही थी। हरे कृष्णा Mataji। हाँ जी Mataji, बिल्कुल आप ना फोन पे भी डिस्कस कर सकते हैं पर्सनल लेवल पे मेरे साथ। ओके Mataji, मुझे ये पूछना है कि किसी मुझे मेरा मैं एक ही बेटी हूँ, मेरा कोई भाई नहीं है, तो क्या मैं पंजाबी पाकिस्तान जाके कृष्णा को प्रभुपाद जी को राखी बांध पा सकती हूँ? हाँ, आप वो ऑफर कर सकते हैं, ऑल्टन में तो हमें अलाउ नहीं करते जाना बांधना, लेकिन आप पुजारी को दे सकते हैं, पुजारी वो हमारा अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी तरफ से पूरी कर देंगे। ठीक है, आपको ऑफर करके दे देंगे। प्रभु पाद जी की मूर्ति को तो हम चरण स्पर्श कर सकते हैं, उनके हाथ से नहीं बांधने देंगे पुजारी? नहीं नहीं नो, ही इज अ सन्यासी, वहां पे लिखा भी हुआ है, उनकी अभी
रेनोवेट होके आई है उनकी डीटी और लिखा हुआ है वी आर नॉट अलाउड टू टच द डीटी इन एनी वे, और वैसे भी प्रभुपाद सन्यासी हैं, हमें बस नमस्कार करना चाहिए, और वहां लिखा भी हुआ है, बोर्ड भी लग गया है कि यू शुड नॉट टच द डीटी। तो आप उनको पुजारी को दे दीजिए, वो अपने आप ऑफर करके आपको देंगे। हरे कृष्ण। बीना माता जी आप पूछ लीजिए अपना क्वेश्चन। हरे कृष्णा माता जी। यस हरे कृष्णा माता जी, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग, आप आए, थैंक यू सो मच। थैंक यू माता जी, दंडवत प्रणाम। माता जी मेरा अभी के एपिसोड से कनेक्टेड एक क्वेश्चन है कि हम हरे कृष्ण महामंत्र पढ़ते हैं, अभी प्रभु जी बता रहे थे कि कुछ लोग उसको उनको बलराम समझते हैं और कुछ राम सीता समझते हैं, हरे राम हरे राम, राम राम हरे हरे, और जो लोग बलराम जी समझते हैं वो गोलोक धाम जाएंगे और अनदर देन सांखे धाम। तो माता जी गोलोक धाम और सांखे धाम में क्या फर्क है, क्या है? सांखे धाम जी है जो राम जी का अयोध्या जैसे धरती पे है, तो वहां पे ऊपर भी सांखे धाम इस राम जी का धाम, और जो इसीलिए, और गोलोक तो पता ही है आपको, गोलोक वृंदावन इज जस्ट अ रेप्लिका ऑफ भूलोक वृंदावन, राइट जी। तो आप चिंता मत करिए, आप इस चक्कर में लॉजिक बुद्धि से मत करिए, यू आर अ वेरी सिंसियर डिवोटी एंड यू आर चैंटिंग सिंस इयर्स लॉन्ग। आप हमारा एम जो है, प्रभुपाद बोलते थे चैंटिंग डांसिंग फीस्टिंग और चैंट एंड बी हैप्पी, आप बस चैंट करिए और बस भगवान जो है अपने आप आपको धाम में ले जाएंगे, क्योंकि प्रभुपाद ने बोला ही है कि दीज बीड्स आर आवर टिकट बैक टू गॉड हेड। जी तो बिल्कुल आप चिंता मत करिए, आप बस नहीं आई एम नॉट वरीड अबाउट इट, मैं तो जस्ट, मैं माता जी बस ये सिर्फ डिफरेंस पता करना चाह रही थी कि हम लोग, जैसे मैं तो राम जी समझ के ही चैंट करती हूँ, हरे राम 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 हरे हरे, तो मेरे माइंड के अंदर राम सीता ही आता है, राधिका रमन जो ब्लिस, राधिका रमन आनंद देते हैं, जो राधा रानी को ब्लिस देते हैं, आनंद देते हैं, वो है राधा राधिका रमन। और आप तो पंजाबी बाग से ही जुड़े हो तो आपके साथ राधा राधिका रमन भी हैं, और कल क्योंकि बलराम जयंती है तो डायरेक्ट बलराम जी हैं, तो इट इज ओनली टेम्पल इन इंटायर एनसीआर सेशन, बलराम जी साक्षात इतने ब्यूटीफुल अवतार में है। जी जी, थैंक यू माता जी, थैंक यू माता जी, दंडवत प्रणाम माता जी। हरे कृष्णा माता जी, सॉरी टू इंटरप्ट, वो पूछना था कल के लिए सेवा का बता दीजिए, आपने ग्रुप में डाला था ना कि अभी इट इज नॉट श्योर, अभी वी विल हैव अ मीटिंग विद माय मेंटर हिज ग्रेस स्वरपति प्रभु, और इट इज नॉट श्योर बिकॉज आई टोल्ड हिम कि इट इज राखी एंड ऑल द माता जीज हैव रिस्पॉन्सिबिलिटीज एट होम, बट इफ इट इज नेसेसरी आई विल गिव नेम्स ऑफ द डिवोटीज हु आर रिक्वायर्ड, otherwise I will drop the message in the group, okay, because it is not yet decided, we are going to have a meeting in the evening, okay mata ji, thank you, right, okay, aur kisi ko kuch puchna hai, should we close the meeting now? Hare Krishna mata ji, danbar pranam, yes, shobha mata ji, brajwasi mata ji ki jai, thank you so much, aap aaye, वृंदावन धाम आ गया, बरसाने आ गया, राधा कुंड, गिरी गोवर्धन, श्याम कुंड, सब आ गया, आप आ गए तो माता जी इस लाइक धाम, धाम की कृपा, प्रभु जी ने बोला ना कि बलराम जी इस धाम कृपा देता है हमको, जैसे प्रभु जी ने कहा था जब क्रोध आता है माता जी 15 मिनट के लिए टाल देना चाहिए, भजन सुनना चाहिए, जब वो सिचुएशन होती है कि फैमिली में कोई कुछ बोल रहा है और अक्सर जैसे मान लो किसी ने अच्छा व्यवहार करा है और उसके बदले में उसे उल्टा सुनने को मिलता है, तो ऐसा करना मुमकिन नहीं होता, अप्लाई करना, कहने और करने में बहुत अंतर होता है, उस टाइम एकदम मतलब दो बार या तीन बार कंट्रोल कर पाता है, जैसे मैं अपनी कहूँ कोई मुझसे बिना गलती के मुझे डांट रहा है तो मैं एक दो तीन बार तो चुप रह पाती हूँ, चौथी बार कुछ ना कुछ फिर मुंह से उत्तर निकलता है, चाहे वो अच्छे वे में निकलता है, क्योंकि हम धर्म से जुड़े हैं, आपके क्लासों को सुनते हैं, आपके प्रवचन सुनते हैं, तो हमें लगता है नहीं किसी से भी बुरा नहीं बोलना चाहिए, पर बिना उत्तर दिए नहीं रह पाती, तो ऐसा फिर क्या करूं, जो मुझे कोई गाली भी दे पर मैं चुप रहूं।
मैया, ये बहुत एक तो सबसे इसमें दो तीन पॉइंट्स आते हैं कि एक तो जैसे हमने अभी किया था कि दुर्योधन ने कैसे जो है कर्ण भेदने वाले उनके दिल को मर्माहत कर दिया कि ताड़ितो अपि बोलते हैं उसमें, तो उसके बाद भी जो है विदुर शांत रहते हैं और सिर्फ अपना बाण भी रख देते हैं, सिर्फ अपनी सांसें लेके वहां से चले जाते हैं। तो ऐसे इसके दो तीन पॉइंट्स हैं कि एक तो हम अपने सामने लिख के बड़ा बड़ा रख दें नोटिस बोर्ड पे, एक चुप करोड़ सो। दूसरा जो मेरी अपनी पर्सनल रियलाइजेशन है कि डेली जब आप चैंट करते हैं, डेली आप जब प्रेयर्स करते हैं, तो आप ये नियम बना लीजिए कि भगवान को कहेंगे कि वाचो वेगम, कि आप ही परमात्मा स्वरूप में है, मेरे अंदर बिल्कुल भी शक्ति नहीं है कि मैं इस वेग को, जो वेग के रूप में आता है, जो एक बिल्कुल ब्लो फोर्स की तरह आता है कि हमें पता नहीं चलता कब हमारी जबान ने कैसे कैसे शब्द बोल दिए और बाद में रिग्रेट होता है क्योंकि तीर तो कमान से निकल गया। तो उसके लिए कॉन्स्टेंट प्रेयर्स कि आप जो है हर माला पे भगवान से बोलिए, हर जगह प्रे करते रहिए, चाहे वो वरुण देव हो, चाहे चंद्रमा हो, चाहे सूर्य देव हो, चाहे वृक्ष हो, चाहे पत्ते हो, चाहे कोई भी आपको जीव मिले, स्पेशली साधु मिलते हैं, जब वैष्णव आपको मिलते हैं उनसे मन ही मन में हमेशा प्रेयरफुल मूड में रहिए कि मैं वाचो वेगम कर पाऊं, मैं अपनी वाणी से किसी को दुख मत पहुंचाऊं, मैं सबको, क्योंकि मेरी वाणी में अमृत भी है विष भी है, मैं सबको अमृत पिलाऊं, मैं किसी को विष मत दूं और सबको प्यार बांटते चलो। तो जब भी हमने जो लास्ट वीक की थी क्लास संडे को, हमने यही बताया था कि मैं सबको प्यार बांटूं, मैं सबको सबका दिल जीतूं। जैसे मैंने एग्जांपल भी बताया था, जैसे वो आमिर खान का रोल है उसमें कि बहती हवा सा था वो, कि हम इतना अपने आप को अच्छा बना लें कि जब हम नहीं हो तो दूसरे हमें मिस करें। सबका दिल जीतना है, भक्ति योग है, योग का मतलब जोड़ना है, सबका आशीर्वाद लेना है। इट इज नॉट कि हम किसी का दिल दुखा दें अपने वर्ड से, बहुत मरमाहत कर देते हैं, सालों साल के लिए हम किसी के हृदय को छिन भिन कर देते हैं। तो उसके लिए कॉन्स्टेंट प्रेयर्स करना, और फिर जो भागवतम हम सुन रहे हैं, भागवतम के ऐसे ऐसे सेंट्स का, क्योंकि केस स्टडी की बुक है जहाँ पे हमें पता लगता है कि डोंट्स एंड डूज, के कौन लोगों को हमें फॉलो करना है, किस लोगों को नहीं फॉलो करना। तो हमारे पास कंट्रास्टिंग स्टडी है दुर्योधन और विदुर की, हमारे पास कंट्रास्टिंग स्टडी है रावण की, राम की, हमारे पास कंट्रास्टिंग स्टडीज हैं दक्ष प्रजापति और शिव जी की, दक्ष प्रजापति और नारद मुनि की, हमारे पास कंट्रास्टिंग स्टडी है सुरुचि की और ध्रुव महाराज की। तो ऐसे ऐसे जब हम ऐसे सेंट्स का, ऐसे महाजनों का बार बार इंस्टेंसेस सुनते हैं, श्रवणम करते हैं क्लासेस में आके, और प्रेयरफुल मूड, और आप अपने सामने लिखिए एक चुप करोड़ सुख, ये बार बार आप दोहराएंगे, तो इससे मेरी अपनी पर्सनल रियलाइजेशन है कि फ्रीक्वेंसी कम होने लग जाएगी। एकदम से कोई मैजिक नहीं होगा, पर अनर्थ धीरे धीरे अपने आप डिसअपियर हो जाएंगे। जैसे कि पहले आप लोग शॉपिंग के लिए जाते थे, बाहर किसी का स्ट्रीट फूड खा लेते थे, अब हम अपने आप को रोकना नहीं पड़ता, हमारा खुद ही मन नहीं करता कि ना तो हमें नॉनवेज वाली गली में जाना है, ना हमें चाट पकौड़ी वाली गली में जाना है, ना हमें गोलगप्पे की जाना है, चाहे वो कितना ही स्वाद क्यों ना हो, फेमस क्यों ना हो, गुजराती के गोलगप्पे हो, बिट्टू टिक्की वाले के हो, हमें पता है ये हमारे लिए नहीं है, क्योंकि इसमें जो चेतना है बनाने वाले की वो प्रॉफिट मेकिंग है, और मुझे तो कृष्णाइज प्रसाद खाना है क्योंकि मुझे अपनी चेतना को कृष्णा कॉन्शियस बनाना है। तो उसी तरह के ये वैसे ही है पण के, जैसे कहते हैं कि व्हेन यू हैव हायर टेस्ट यू लीव द लोअर टेस्ट, तो इसीलिए आप अपने आप को प्रेयरफुल मूड में रखिए, एक चुप करोड़ सुख। और दूसरा मैंने आपको बताया कि ऐसे महाजनों का भागवतम का श्रवणम करिए, बार बार करने से होगा, अवश्य होगा, करत करत अभ्यास कर जड़मती हो सुजान, रसरी आवत जावत कर सिल पर पड़े निशान। सिल पर पड़ेगा निशान, ये डेफिनेट है, क्योंकि ये भक्ति का जो प्रोसेस है वो साइंटिफिक है, वो प्रूव्ड है, सब लोग एक्सपीरियंस कर रहे हैं जो 50 ईयर से कृष्णा कॉन्शियसनेस में हैं, और आपने अभी 5 साल से भी एक्सपीरियंस किया और 10 सालों में आप खुद अपने अंदर एक मिरेकुलस। थैंक यू सो मच माता जी, दंडवत प्रणाम।
एक अनाउंसमेंट ये है कि 30 तारीख को जन्माष्टमी का जो सेलिब्रेशन कर रहे हैं, तो इसके लिए भक्तों से है कि जो भी मतलब ग्रुप से आना चाहते हैं तो थोड़ा सा फिगर आउट अपना बता दे पर्सनली, कि वो अपने रिलेटिव को कितने लेके आएंगे या बच्चे उनके जो रहेंगे, तो वो थोड़ा सा फिगर आउट डाल दे ग्रुप में कि कितना है रहेगा, क्योंकि उसमें थोड़ा सा चार्जेस रहेंगे एक्चुअली, कि सिर्फ जो मेंबर्स हैं उनके लिए तो है कि 250 है, बच्चों का कोई नहीं है ना, रिलेटिव का जो लेके आएंगे उनको उनका कोई चार्जेस नहीं लेंगे, सिर्फ ओनली 250 रुपीज पर मेंबर लेंगे जो हमारे ग्रुप के हैं जो हम लोग ग्रुप वाइज। तो और अग्रसेन भवन बुक कर दिया हुआ है। टाइमिंग्स क्या है माता जी? टाइमिंग 6 to 10 रखा हुआ है एक्चुअली, और उसमें प्ले भी है जैसे हमारे ग्रुप से, तो मैंने इसलिए उनको कह दिया हुआ है कि जो फर्स्ट जो है हमें दिया जाए, कि फर्स्ट यानी प्ले का हमारा रहे कम से कम, कि ताकि माता जी लोग जल्दी से हो जाए, और प्रसाद जो रहेगा वो पैकिंग उसमें रहेगा, तो इसलिए कोई दिक्कत नहीं जाएगी जब जैसे अगर जाना है माता जी लोगों ने टाइम से पहले जैसे, तो प्रसाद उनको पैक करा हुआ मिलेगा। और वैसे तो अदर्स प्रोग्राम भी, हाँ अदर्स प्रोग्राम भी है, क्विज है जैसे, है ना, दंत सहराज है, ये सारे रहेंगे प्रोग्राम। और हो सकता है हम अपने मंदिर से भी लेक्चर के लिए आए, रुक्मणी कृष्णप्रभु जी या सुंदर कृष्णप्रभु जी। माता जी टेम्पल के लिए भी चार्जेस लगेंगे क्या, टेम्पल विजिट में भी? नहीं नहीं बेटा, ये जो हमारा सेक्टर लीडर का वो है ना, सेक्टर का जन्माष्टमी सेलिब्रेशन, इस बार जो है जन्माष्टमी पे बाकी मंदिर में सेलिब्रेशन नहीं हो रहे, सब लोग अपने अपने सेक्टर मिलके कर रहे हैं, दो दो तीन तीन क्लासेस मिलके सेलिब्रेशंस कर रहे हैं। तो हमारा सेक्टर प्रिया माता जी की क्लास के ग्रुप में आता है, तो उनके साथ मिलके हम महाराजा अग्रसेन में 6 बजे से करेंगे, ठीक है? ठीक है माता जी। सोनिया माता जी आस्क योर क्वेश्चन एंड देन वी विल क्लोज द सेशन। सोनिया माता जी। माता जी महाराजा अग्रसेन, हरे कृष्णा। हाँ जी माता जी बोलिए। हरे कृष्णा, हरे कृष्णा माता जी। कविता माता जी बोलिए। हाँ जी माता जी, महाराजा अग्रसेन ये पश्चिम बिहार में ना? हाँ हाँ वही एक ही है बस, और वही होते हैं फंक्शन सारे, ठीक है? चलिए सोनिया माता जी बोलिए। सेवा आपको सब बता दी जाएगी ग्रुप में, एक हफ्ता है अभी, वी विल लेट यू नो, सब मैसेजेस ग्रुप में आ जाएगा। सोनिया माता जी बोलिए। माता जी मेरे को भी यही जानना था कि ये कहाँ पड़ेगा। तो राजा अग्रसेन ज्वालाड़ी के सामने है, बिल्कुल एग्जैक्ट जहाँ पे डॉक्टर वोरा नोस, जहाँ पे वो डॉक्टर रेड लाइट जावा है, यहाँ पे पेट्रोल पंप है, जेसी जावा का डॉक्टर का क्लिनिक है, वहीं सामने महाराजा अग्रसेन है। आप आएंगे ज्वालाड़ी मार्केट में, किससे पूछ लीजिए महाराजा अग्रसेन भवन का है, इट इज अ मेन लैंडमार्क। जी हम लोग एड्रेस डाल देंगे आप सबके लिए, डोंट वरी, सब एवरी इंफॉर्मेशन विल बी सेंट इन द ग्रुप, डोंट वरी। जी माता जी, हरे कृष्णा माता जी। ओके हरे कृष्णा, सो वी क्लोज द मीटिंग नाउ। उसका राधिका, यस राधिका माता जी, जस्ट गिव मी अ मिनट। राधिका माता जी आप क्वेश्चन पूछो बेटा, आप बहुत देर से। यस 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 माता जी, हरे कृष्णा माता जी। माता जी मुझे आपसे ना क्वेश्चन पूछना था कि माता जी जैसे कि भगवत गीता में भगवान कहते हैं कि अभी एक मिनट शांत रखिए बस, मैं एक मिनट ये बच्चे का क्वेश्चन पूछ लूं, फिर सबको आंसर करती हूँ। यस राधिका। यस माता जी की भगवान कृष्णा कहते हैं भगवत गीता में कि अगर हम अपने कर्म में भी भक्ति लाना चाहते हैं, अपने कर्म को भी भगवान के लिए करना चाहते हैं भक्ति के साथ, तो फिर उसके लिए हमें उसे द्वेष और ईर्ष्या के बिना अपने कर्म को करना चाहिए। तो माता जी वो हम क्या अपने माइंड में रखे कि जिससे कि हमारे अंदर किसी के लिए द्वेष या ईर्ष्या उत्पन्न ही ना हो, कि जरा सा भी उसके बारे में हमारे जो हमारा कुटिल दिमाग है वहां से जो दूसरा माइंड है हमारा वहां से जरा सा भी स्ट्रिक्ट ना आए। यस बेटा, तो बेटा हमारे आचार्य बहुत अच्छा एक इसके लिए एक फॉर्मूला देते हैं कि आप कुछ भी करो तो माइंड आपको डिक्टेट ना नहीं करे, आप उसको कोई भी चीज करो। सपोजिंगली आपका डीलिंग्स कर रहे हो, अपनी फ्रेंड से डीलिंग कर रहे हो,
ठीक है, एक मन तो कहता है ठीक है इस, आज आज फ्रेंडशिप डे है, मैं अपनी फ्रेंड के लिए कार्ड लेके जाऊं, मैं फ्रेंडशिप बैंड लेके जाऊं, और एक मन कहता है कि जहां पे फ्रेंड नहीं है, जहां पे फ्रेंड गई हुई है बाहर, तो दूसरे फ्रेंड से उसकी बुराई करूं। तो जब कुछ भी आप करने लगो तो आस्क योरसेल्फ वन क्वेश्चन यू कैन आस्क टू योरसेल्फ एवरीथिंग विच इज अ यूनिवर्सल फॉर्मूला, कि क्या ये चीज कृष्ण को प्रसन्न करेगी। तो मैंने अपनी लाइफ में ये बहुत अप्लाई करके देखा एंड हैज वर्क्ड। सो आई विल जस्ट सजेस्ट यू कि कुछ भी आप करने लगो तो वहीं पे अपने आप को नॉक नॉक करो। आप इसको बड़ा बड़ा लिख के अपने कबर्ड के ऊपर या जहां पर भी आप पूरा दिन स्पेंड करते हो, जहां आपका स्टडी रूम है वहां पे टेबल के ऊपर लगा सकते हो कि क्या ये चीज कृष्ण को प्रसन्न करेगी। सपोजिंगली आपकी छोटी बहन है मीरा, आप ठीक है आप बहने हो, खेलते हो इकट्ठे, पर कई बार ऐसे लगता होगा कि नहीं आज मैं मम्मी से इसकी डांट पड़वा दूं, ऐसा कुछ बता दूं। तो आप अपने मन से पूछो कि क्या ये चीज कृष्ण को प्रसन्न करेगी। तो वहीं पे जो परमात्मा स्वरूप में कृष्ण बैठे हैं, जो कृष्ण कह रहे हैं ईश्वर सर्वभूतेना भूतेषु हृदेश अर्जुन तिष्ठति, कि मैं सबके हृदय में बैठा हूँ, सर्वस्य चाम हृदय सन्निविष्टो। तो वहीं पर जो है वहीं पे कृष्ण जो बैठे हुए हैं आपके हृदय में, वहीं पे आपको वहीं पे रोक देंगे, एंड यू विल फाइंड कि जो आपकी टेंडेंसी थी गलत काम करने की, वो धीरे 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 कम हो रही है। उसके अलावा जो डिवोशनल एक्टिविटीज हम करते हैं, जिसमें चैंटिंग बेस है, श्रवणम है, कीर्तनम है, वैष्णव सेवा है, तो वो सब करने से टुगेदर जो है रिजल्ट आएगा। कोई एक चीज से नहीं आएगा, इट इज अ कंबाइंड एफर्ट ऑफ ऑल आवर डिवोशनल एक्टिविटीज, स्पेशली आवर चैंटिंग एंड वैष्णव सेवा, जो मैं बार बार हर लेक्चर में बोलती हूँ, प्रभु कहे नाम संकीर्तन वैष्णव सेवा दुई करो शीघ्र पावे कृष्णेर चरण। जब हम चैंटिंग करते हैं तो भगवान से प्रे करते हैं कि सेवा मिले, और जब सेवा मिलती है तो हमारे अंदर जितने भी विकार होते हैं, चाहे वो शारीरिक हैं, चाहे वो अंदर मन के छुपे हुए अनर्थ हैं, वो अपने आप ही डिसअपीयर होने लगते हैं। ये कृपा होती है वैष्णवों की, और कृपा होती है बलराम जी की, जो आपने सुनाई कि बलराम जी बहुत प्रसन्न होते हैं कि मेरे एक्सपेंशन को, यानी कि गुरु तत्व को, वैष्णवों को ये प्लीज कर रहा है भक्त, तो बहुत कृपा करते हैं। ठीक है, हां जी माता जी, थैंक यू माता जी। चलिए अब लास्ट क्वेश्चन, वी हैव निधि यादव माता जी, आप पूछिए। कृष्णा माता जी। यस यस माता जी, मेरे तीन क्वेश्चन है। आप कहां से हैं मैया? वेयर आर यू फ्रॉम? माता जी आई एम फ्रॉम कानपुर यूपी। ओके, सो इफ यू वांट यू कैन जॉइन आवर ग्रुप एज वेल, वी टेक क्लासेस सैटरडे एंड संडे। ओके माता जी, माताजी, my first question is, what is the difference between a counselor or a शिक्षा गुरु? Is this same means कि जितने भी counselor हैं क्या वो सभी शिक्षा गुरु होते हैं? कि शिक्षा गुरु का proper definition मुझे समझ में नहीं आता है, like दीक्षा गुरु, वैसे मुझे proper शिक्षा गुरु का definition clear नहीं है कि क्या है शिक्षा गुरु, मतलब कैसे हम उन्हें मानेंगे? हर एक counselor शिक्षा दे रहे हैं, वो सारे शिक्षा गुरु हैं। Okay, so माताजी, शिक्षा गुरु जो हैं, एक्चुअली जो भी इस्कॉन में प्रीचर्स हैं वो सब गुरु तो हैं ही, ठीक है। कोई भी जो प्रीच कर रहा है, जो हमारी परंपरा से जुड़ के जीएसएस फॉर्मूला, गुरु साधु शास्त्र का फॉर्मूले को ही परंपरा के से जो आ रहा है, बोनाफाइड डिसिप्लिन से जो ज्ञान आ रहा है उसी को दे रहे हैं, तो दे आर पार्ट ऑफ अवर संप्रदाय और दे आर कंसिडर टू बी एज रिस्पेक्टेबल एज गुरुज, और उनकी रिस्पेक्ट हम करते हैं। लेकिन दीक्षा गुरु वो हो जाते हैं कि जो एक्चुअली हमारे मन को बहुत इंस्पायर करते हैं, और ये टू वे रिलेशन होता है, ठीक है। आपने किसी को दीक्षा गुरु मान लिया, फॉर एग्जाम्पल यू कंसिडर्ड अमरेंद्र, हिज ग्रेस अमरेंद्र प्रभु एज योर शिक्षा गुरु, बट देन ही ऑल्सो शुड हैव अ स्निग्ध फीलिंग फॉर यू, ही शुड ऑल्सो हैव अ सॉफ्ट कॉर्नर फॉर यू, और वो टू वे रिलेशनशिप होता है कि जहाँ पे आप उनको अनुगत्य में आते हो, आप उनका शेल्टर लेते हो कि आप मुझे गाइड करिए, एंड देन ही बिकम्स योर दीक्षा गुरु। सो इट इज अ टू वे रिलेशनशिप।
और काउंसलर्स जो हैं यहाँ पे टेंपल अथॉरिटीज बहुत सारे काउंसलर्स हमें भेजते हैं सो दैट उनकी गाइडेंस में एज बीइंग अ गृहस्था या जो भी आश्रम में हो आप स्टूडेंट हो तो आप उनसे पर्सनली डिस्कस कर सको अपनी प्रॉब्लम्स और उनके अंडर गाइडेंस में रह के आप स्पिरिचुअल लेवल अपना में स्पिरिचुअल लाइफ में प्रोग्रेस कर सको. तो ये होता है डिस्क्रिमिनेशन और धीरे धीरे आपको समझ में आएगा ओवर द इयर्स कि आपको खुद रियलाइज होगा किससे मुझे दीक्षा गुरु बनाना है और काउंसलर्स तो टेम्पल आपको भेजते ही हैं बहुत सारे. ठीक है माता जी, मेरा एक प्रश्न और है. जैसे तो जितनी भी आरतियां हैं मैं इसको रीड करती हूँ मतलब और मॉर्निंग में उठ के मैं मंगला आरती करती हूँ, मैं रीड करती हूँ बुक से, बट माता जी मुझे वो लर्न नहीं हो रहा है. मतलब जैसे मुझे आप भी मंगला आरती करते हुए 6 or 7 months हो रहा है, मतलब मोस्टली कंटिन्यू रहता है, कभी अगर एब्सेंट कर लूं बट वो मुझे लर्न नहीं हो रहा, मेमोराइज नहीं कर पा रही हूँ मैं उसको. एक बहुत ही अच्छी ट्रिक है कि आप पूरे दिन में सिर्फ मंगला आरती में तो करते ही हैं, बाकी YouTube बहुत अच्छा है आजकल, स्मार्टफोन को यूज करो स्मार्टली, और दिन में आप खाना भी खा रहे हो घूम भी रहे हो तो टेक वन आरती एट अ टाइम जिसको आपको पहले याद करना है. जैसे तुलसी आरती है तो आप दिन में कम से कम, जैसे हम गाने जो भी हमें एडिक्शन हो जाती है तो हम उसके गाना सारा दिन सुनते हैं राइट, तो उसी तरह आप उसी आरती को, एक तो उसके लिरिक्स जो हैं आप बुक खरीद लो, लिरिक्स आपके सामने होने चाहिए, और दूसरा जो है आप उसको सुनो. सिर्फ सुनने से, श्रवण करने से बहुत फर्क पड़ता है कि आप उसका YouTube में प्ले करते हुए जैसे आप खाना बना रहे हो तो भी सुनो, दिन में 10 बार रिपीट कर लो. और मैंने तो जब व्हेन आई जॉइंड इस्कॉन तो मैंने ऐसे ही किया था, सारा सारा दिन आरतियां गा गा कर मुझे उसको बिना लिरिक्स देखे ही याद हो गई थी जस्ट बाय रिपीटिंग जो मेरे फेवरेट सिंगर से उन आरतियों के, तो वो उनको सुनते बार बार रिपीट करने से ही ऐसे ही हो गया कि सारा दिन आई वॉज ऑलवेज एट द बैक ऑफ माइंड सिंगिंग एंड यू नो रिलिशिंग दोस ट्यून्स, तो वो धीरे धीरे आपके मन में बस जाएंगी एंड यू विल फील द ब्लिस ऑल्सो. पूरा दिन आपका कृष्णा कॉन्शियस रहेगा क्योंकि ये महान आचार्यों की लिखी हुई आरतियां हैं, दे आर नॉट जस्ट कैजुअल सिंगिंग सॉन्ग्स, बॉलीवुड सॉन्ग्स नहीं है. संसार दावनल इज रिटन बाय शिला विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर, और इफ यू सिंग शिक्षा अष्टकम इट इज गिवन बाय चैतन्य महाप्रभु डायरेक्टली. So when we जब इनको repeat करते हैं तो you can feel the bliss. ठीक है. भगवत गीता में जैसे श्लोकाज है उसका रिसाइटिंग कैसे करूं कि वो प्रॉपर, मतलब जो साथ है थोड़ा गड़बड़ हो जाता है when I am reading, चाहे वो इंग्लिश में हो चाहे वो हिंदी उठाऊं, बट एक प्रॉपर जैसा आपको एक क्लास ज्वाइन कर लीजिए जहाँ पर जैसे हम लोग भी करते हैं एवरी डे हाफ एन आवर क्लास, जहाँ पे हम लोग मॉड्यूल्स होते हैं, हम लोग प्रैक्टिस करते हैं सिर्फ सुनने से श्लोक और पीछे पीछे भक्तों के बोलने से, उसको टेस्ट देने से बहुत अच्छे से याद हो जाता है. तो अगर आप नहीं कर पा रहे तो आप ऐसा कर सकते हैं कि बाल गोपाल में माधवा ग्रुप ने जो है 3rd chapter तक मोस्टली श्लोक डाले हैं जो इम्पोर्टेंट श्लोक हैं. तो बाल गोपाल बहुत अच्छा YouTube में है जहाँ पर बच्चों को सिखा रहे हैं माधवाज ग्रुप, तो आप उनको उनका ट्यून को फॉलो करिए, बार बार एक ही श्लोक को सुनिए और कम से कम 3rd chapter तक तो आपको पूरे जो इम्पोर्टेंट श्लोक हैं याद हो जाएंगे. फिर एक बार आपका फ्लो बन जाएगा तो आप कोई क्लासेस ज्वाइन कर लीजिए जहाँ पर हम लोग ने भी कराया था कि 81 इम्पोर्टेंट श्लोकाज ऑफ भगवत गीता, तो आप वो वाले कर सकते हो, पहले इम्पोर्टेंट श्लोक याद हो जाएंगे. या हम लोग अपनी क्लास में आजकल भागवतम बदलाव कर रहे हैं जहाँ पर हम हर कैंटो में से कोई इम्पोर्टेंट प्रेयर या कोई इम्पोर्टेंट श्लोक, जैसे अभी पहले मैंने उत्तरा की रक्षा में से कराया था 1.8.7 वेरी ब्यूटिफुल प्रेयर्स बाय उत्तरा, उत्तरो वाच पाही पाही महायोगिन देव देव जगन्नान्यम त्वत् अभ्यम पश्ये यत् मृत्युः परस्परम, या 1.7.22 अर्जुन वाच
कृष्ण कृष्ण महाभावो भक्तानाम अभ्यंकर ब्रह्मी को धायमानानाम अपवर्गो वसी संस्रिते. तो इट कम्स बाय प्रैक्टिस. आप क्लासेस जब तक आप भक्तों का संग नहीं करेंगे तो इट इज जस्ट इम्पॉसिबल. अपने आप किताब खोल के याद करना इट इज वेरी डिफिकल्ट. और जब हम भक्तों के साथ करते हैं तो बहुत इंकरेजमेंट मिलती है कि एक 70 इयर्स की एक 80 इयर्स की माता जी ने भी याद कर लिया और मैं इतने यंग एज में नहीं कर रही हूँ. एक छोटा 5 साल के बच्चे ने फ्लुएंटली याद कर लिया तो बहुत इंस्पिरेशन मिलती है. और भक्तों के संग में बहुत आराम से याद हो जाते हैं श्लोक. दे आर नॉट एट ऑल डिफिकल्ट. बस हमें अपना कंसिस्टेंसी रखनी है कि डेली हमें कम से कम उसको टाइम देना है 10 or 15 minutes whatsoever. ठीक है. सो ज्वाइन द क्लास एज सून एज पॉसिबल. हरे कृष्णा माता जी. हरे कृष्णा माता जी. जय संतोष मैया आपकी. जय हो आप वृंदावन धाम की. जय आप आए मुझे बहुत की जय हो. मैंने सुना माता जी मैंने वो मंदिर गई थी तो आपको फोन किया था. मैंने कहा दर्शन करवा दूंगी तो आप. अच्छा ओके. सॉरी मैं किचन में थी तो रह गया. सॉरी क्षमा करिए मेरे भाग्य में नहीं था इसीलिए. कोई बात नहीं. और कोई पूछना चाहता है. शुड बी क्लोज द मीटिंग. एनीबॉडी वुड वांट कि हम आपको अगर चाहते हैं. प्रीति हैव यू रिटन द नंबर इन द ग्रुप. कोई भी आप क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं मोस्ट वेलकम. हमारे पास बहुत सारे क्लासेस के ऑप्शंस हैं. इवन बच्चों के लिए भी क्लासेस हो रही हैं हरे कृष्णा स्कूल की. सो इफ एनीबॉडी वांट्स टू ज्वाइन टेक अवर नंबर राइट अवे. प्रीति माता जी आपने लिखा ग्रुप में नंबर चैट सेशन में. ओके यस. थैंक यू नूपुर बेटा. और किसी को कुछ पूछना है. हरे कृष्णा माता जी. दंडवत प्रणाम. यस माता जी. कविता माता जी आपको प्रणाम. माता जी मैं पूछ रही थी कि जैसे 28 को मैंने जो है अभिषेक की मतलब सेवा ली है तो उसमें कोई ये तो नहीं है कोई यूनिफॉर्म तो नहीं है कि भाई यही साड़ी बांधनी है. नहीं कलर का कुछ हो वो बता देंगे आपको. अगर ग्रुप में हुआ तो वही मैसेज आपको भेज दिया जाएगा. डोंट वरी. हाँ जी माता जी मैंने 28 में लिया है. हाँ वो आ जाएगा ग्रुप में. अगर कोई माता जी बोलेंगे प्रिया माता जी तो हम उसको लिख देंगे. ठीक है. और अब और अभिषेक के लिए माता जी जैसे 6 से 9 का टाइम है तो हम 6 से 9 के बीच में ही जा सकते हैं ना अभिषेक करने के लिए. हाँ आप चिंता मत करिए. यस दोज हु वांट टू राइट आवर नंबर्स प्लीज राइट. निधि यादव माता जी आर आस्किंग 8076946161. Nupur, write my both the numbers, new number also. You have written my wrong number, Nupur. अच्छा ये नया number डाला है. Okay, fine. You can write my old number as well. Okay, I'm sorry, beta. I didn't see. I'm sorry. Yes. और राजकुमारी माता जी पूछिए. माता जी. बहुत सुंदर बेटा बहुत सुंदर. बोलिए. भारत सर्वात्मा भगवानी शिरो हरि श्रोतव्य कीर्ति तव्यश्च स्मितव्यश्च इच्छिता अभयम्. Thank you so much. Thank you. बहुत सुंदर. Second canto, first chapter, fifth shalok, 2.1.5. Thank you so much. Beautiful. बहुत सुंदर गाया आपने. आप बहुत अच्छे बच्चे हो. आपका नाम क्या है बेटा? नाम रियांश गुप्ता है. रियांश आप बहुत प्यारा गाते हो बेटा. आप ऐसे ही रहना कृष्णा कॉन्शियस में. कृष्ण मति अस्तु. कृष्ण मति अस्तु. हरे कृष्ण. चलिए थैंक यू सो मच. अगर आप सामने होते टेम्पल में होते तो आपको बहुत सारे गिफ्ट्स देते हम. थैंक यू सो मच. आप दूसरा भी लर्न करना हम. ठीक है. आयुर हरती व पुनसाम
उद्यन अस्तम च यन्नसो तस्यर्थ यत्शनो निताम उत्तम श्लोक वार्तया। ठीक है, ये वाला भी याद करना 2.3.17। और एक और भी है, अकाम सर्व कामो मोक्ष काम उदारदि त्रिवेन भक्ति योगेन यजेत पुरुषम परम। राइट, ये दोनों भी याद करके आना सेकंड कैंटो के। ओके ओके, वी हैव सम न्यू मेंबर्स, इफ यू वांट टू आस्क मोस्ट वेलकम। वी हैव खुशबू मलिक माताजी, खुशबू माताजी स्माइलिंग, वीना साहनी माताजी, वांट टू आस्क धन्यवाद प्रणाम। यस धन्यवाद प्रणाम, सो प्लीज टू हैव यू, थैंक यू। चलिए और किसी का कोई क्वेश्चन? दीपिका रोहिला माताजी वेलकम, यू आप बताइए कहाँ से हैं, यू वांट टू आस्क एनी क्वेश्चन, यू कैन अनम्यूट। नहीं हो रहा, दीपिका रोहिला माताजी, बीना साहनी माताजी। हरे कृष्णा माताजी, मैं लास्ट वीक टेंपल में मिली थी अपनी मम्मा के साथ, मैं कृति की क्लासमेट हूँ। ओके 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 ओके, यस यस, अभी मैं सॉरी कैमरे में आपको पहचान नहीं पाई बेटा, आई एम सॉरी। बूढ़ी हो गई ना, याददाश्त कम हो गई। चलिए वीना माता जी, आप बोलना चाहते हैं? वीना साहनी माता जी, ओके, और एनीबडी एल्स, और कोई? अंजू बजाज, ज्योति माता जी, अंजलि। चलिए, शुड बी क्लोज द मीटिंग नाउ, और किसी को कुछ पूछना है? चलिए, वांछा कल्पत रूभेच कृपा सिंह पतिता नाम पावनेभ्यो वैष्णवभ्यो नमो नमः। अनंत कोटि वैष्णव कोटि वैष्णव के प्रभुपाद की जय। थैंक यू वेरी मच माता जी, दंडवत प्रणाम। सीता नाम आनंदे हरे हरे बोल, जय जय बोल माता जी, मिले वृंदावन धाम।